A very warm good morning to honorable dignitaries, learned delegates, fellow faculty members and my dear students. I, Neha Thakur, Assistant Professor, SOMS, feel privileged to welcome you all on the behalf of the organizing committee of 2 days National Conference on Research in Yoga and Allied Disciplines. Well, Albert Einstein said, if we knew what it was we were doing, it would not be called research, would it? It is on occasion like this we get opportunities to test our knowledge and considerate temperament. We look forward to get an exposure about what the best of the brains think about the very dynamic issues of yoga and allied disciplines. Continuing the thread, let us start our plenary session for day 2. To grace the occasion, we have with us an eminent professor who will be the chairperson of the session, Professor Sayyed Tariq Murtaza. Professor Sayyed is associated with Aligarh Muslim University in the capacity of being a professor. He has been associated with the Indian Red Cross Society as a live member since 2009-2010. He is also a live member of National Association of Physical Education and Sports Science 2009, International Physical Activity and Environment Network, Indian Association of Sports. Professor Murtaza's research expertise spans an eclectic range of disciplines broadly covered around examining the wider role of sports in society. He loves to utilize his lively and energetic attitude and institutional abilities. He also works to perform administrative tasks and responsibilities. He likes to lead the students to participate in doing constructive programs, camps and other extracurricular activities, especially aiming towards the development of holistic personality of the students. Professor Sayyed is a recipient of Geeta Vachaspati Award in National Geeta Sammelan 2002 in Kanpur, UP, India. We welcome you, sir. It is my immense pleasure to invite the chairperson of this profound session, Professor Sayyed Tariq Murtaza, on the dais to express his views upon the theme. Sir, over to you. वंदे परमेश्वरं विष्णु आनंद स्वरूपं. वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू. आज का सेशन अब हम लोगों का शुरू हो रहा है और इसमें जो है वो योग एंड एलाइड साइंसेज से रिलेटेड जो है वो हमारे पास रिसोर्स पर्सन इस वक्त अवेलेबल हैं. डॉक्टर ऑनलाइन हमारे पास जो है वो डॉक्टर साधना दोनेरिया हैं. डॉक्टर जगवंती देसवाल फ्रॉम महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी रोहतक, ये ऑफलाइन हमारे साथ हैं. और डॉक्टर अजय पाल साहब, हेड डिपार्टमेंट ऑफ योग सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा महेंद्रगढ़, ये हमारे साथ हैं. अर्पित कुमार डे साहब थोड़ी देर में हमारे पास कुछ टेक्निकल वजहों से वो ज्वाइन करेंगे. तो हम लोग अभी अपना टेक्निकल ये सेशन शुरू करते हैं डॉक्टर जगवंती देसवाल जी से. ठीक है, कुछ और कर लें. So I request Dr. Jagvanti Deswal, Professor of Yoga, Maharishi Dayanand University, Rohtak, to deliver the plenary lecture. Dr. Jagvanti is a Yogacharya in MDU, teaching PG Diploma and Master Degree in Yoga Science since 1998. She has worked as examiner in more than 10 universities in India and also an examiner for PhD Viva for more than 20 years in 5 universities. She has authored 15 books of Hatha Yoga, Patanjali Yoga, Yoga and Mental Health, Naturopathy, etc. related to PG level yoga syllabus of theory and practicable. To her credit, she has assisted as a member of Yoga PG Board of Studies in 4 states and deemed universities. We welcome you, ma'am. Over to you, ma'am. Thank you. Good morning, all of you. Good morning. आज ये परम सौभाग्य है कि आप लोगों से मुझे मिलने का मौका मिला. विश्वविद्यालय में आने का आपने मुझे मौका दिया और योग पे अपने कुछ विचार रखने का मुझे मौका दिया. मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुजार करती हूँ. योग के ऊपर आजकल बड़ी कॉन्फ्रेंसें चल रही हैं. मेरे विश्वविद्यालय में भी इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस आज की भी है, 3 दिन की रखी गई थी, तो आज की मैं छोड़ के आई हूँ आप लोगों के पास.
और आप लोगों ने भी नेशनल कॉन्फ्रेंस रखी, बड़ा हर्ष का विषय है कि इतने रिमोट एरिया में भी आड़े हाँ में मौका मिलता है। और मेरे साथ थे जो अजय जी हैं प्रोफेसर, सेंट्रल यूनिवर्सिटी से काफ़ी जुड़े हुए हैं और आप मिलते रहते हैं। मैडम साधना धोनैया से मेरा परिचय जो है 35-36 साल पहले से है, इनके गर्म खाना खाते थे जब हम पढ़ाई करते थे। तो आप सब स्टूडेंट्स से काफ़ी मैं शुक्रगुजार करती हूँ कि आपको योग का जानने का मौका मिला। वैसे तो योग सालों से पढ़ाया जा रहा है एज फिलोसफी, लेकिन कुछ समय से योग एज विषय के रूप में, एक नए सब्जेक्ट के रूप में उभरा है। योग जो है वो व्यवहार का ज्ञान देता है, व्यावहारिक ज्ञान, यानी डे टू डे की लाइफ में हम योग को जिए कैसे जिए, इसके जीने इसके योग के अभ्यास से जो है मनुष्य के सर्वांगीण विकास होता है। सर्वांगीण मतलब शारीरिक, मानसिक, आध्यात्मिक, सामाजिक, सभी तरह के पहलू को कवर करता है योग। योग का शारीरिक जो विकास होता है वो आसन से, प्राणायाम से, षटकर्म से, बंद और मुद्राओं से, ये इसका प्रैक्टिकल एस्पेक्ट है। एजुकेशन में योग जो है शिक्षा के रूप में, नैतिक शिक्षा के रूप में स्कूलों में भी और कॉलेज विश्वविद्यालय लेवल पर और रिसर्च का भी विषय है। और तीसरा इसकी जो डायमेंशन है वो जो है हेल्थ के विषय में, जो आजकल गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में भी और प्राइवेट हॉस्पिटल्स में भी थेरेपिस्ट योग के लगे हुए हैं, बहुत सारे बच्चों को काम मिला हुआ है। हरियाणा गवर्नमेंट ने तो बहुत सारे बच्चों को हेल्थ सेंटर में, आयुर्वेद के डिस्पेंसरीज में भी लगाया हुआ है, ताकि ये लोग हेल्थ के प्रति अवेयर हों और योग के बारे में जानकारी लें। तो योग का जो हेल्थ का विषय है वो ज़्यादा उभर के सामने आया है, क्योंकि हेल्थ अच्छी है तो आदमी काम करता है। कुछ दिनों से जो हमारा खान पान, रहन सहन, लाइफ स्टाइल जो हमारा बिगड़ा है, उससे बहुत सारी शारीरिक विकृतियाँ, उसको उनको बीमारी नहीं कह सकते, शारीरिक विकृतियाँ हुई हैं। शारीरिक विकृतियों में जैसे हमारा बीपी हाई होना, डायबिटीज होना, थायराइड होना, कमर गर्दन दर्द होना, ये विकृतियों में सम्मिलित होता है। अगर हम इनके ऊपर जैसे मानसिक स्ट्रेस हमारा बढ़ता है तो हमारे जो हार्मोन है वो इम्बेलेंस हो जाते हैं। हार्मोन इम्बेलेंस होने से जो है शरीर में लाइलाज बीमारियां पैदा हो जाती है, जिनका हम कहते हैं मेडिकल साइंस में भी इलाज ही नहीं है। लेकिन योग करने से शरीर की जो अंदरूनी समस्याएं हैं वो धीरे धीरे ठीक हुई हैं, और लोग इनके ऊपर रिसर्च भी कर रहे हैं आज के दिन कि भाई मानसिक तनाव और खान पान और लाइफ स्टाइल सही हो जाए, जिसको रात को नींद अच्छी आ जाए, दिन में भूख अच्छी लगे, निश्चित रूप से वो व्यक्ति हेल्दी होता है। लेकिन ये दोनों ही चीज़ हमारा लाइफ स्टाइल स्ट्रेस की वजह से बिगड़ा हुआ है, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग, पता नहीं होता कि हमें मानसिक स्ट्रेस से गुजर रहे, लेकिन होता है। और ये मानसिक स्ट्रेस जो है ना बचपन से लेकर चलता रहता है, तो पॉजिटिव एक नेगेटिव। तो पॉजिटिव स्ट्रेस है तो आदमी की क्वालिटी भी अच्छी होती है काम करने की और उसका लाइफस्टाइल ठीक हो जाता है। जब नेगेटिव स्ट्रेस हो जाता है तो वो बीमारियों का रूप धारण कर लेता है। योग जो है बीमारियों को दूर नहीं करता है, योग हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, रोग हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग कर देता है, जिससे आदमी हेल्दी लाइफ जीता है। परमात्मा ने तो हम सबको बहुत सुंदर सुंदर पैदा किया, लेकिन हम अपने जो है लाइफ स्टाइल के कारण, अपनी बैड हैबिट्स के कारण, या अनजाने में, जिसको अज्ञानता बोलते हैं, अनजाने में भी हम अपने शरीर को बेढंगा बना लेते हैं। अगर हमें अपने जानकारी हो कि भी ज्यादा इन चीजों का प्रयोग करने से हमारे शरीर पे बैड इफेक्ट पड़ेगा तो हम उन चीजों का प्रयोग ना करें। अब बॉडी वेट जो है हाइट के अनुसार, एज के अनुसार होता है, लेकिन बहुत सारे लोग ओवर वेट लिए घूम रहे हैं। अब वो दबाव कहाँ जाएगा, घुटने पे टकने के, बॉडी पे 24 आवर एक एक्स्ट्रा वेट लेके हम जब घूमते रहते हैं तो वो पेन का कारण बन जाता है, घुटने दर्द का कारण बन जाता है, टकने दर्द का कारण बन जाता है। दूसरा हमारा लाइफ स्टाइल गड़बड़ हो गया है। लाइफ स्टाइल मतलब कुर्सी स्टाइल आ गया है। पहले हम वहाँ बैठते थे पैरों पे उकड़ू, जिसको बोलते हैं, वो बहुत अच्छी चीज थी उकड़ू बैठना, और कम से कम दिन में 2-3 बार अगर उकड़ू बैठ जाए तो बहुत सारे ये जो घुटने के और थकने की जो प्रॉब्लम है निश्चित रूप से। हमारे जो फादर थे, फोर फादर थे, वो उकड़ू बैठते थे, वो इवन देन वो 90+ भी हो जाते थे तब भी वो उकड़ू ही बैठते थे, क्योंकि कुर्सी स्टाइल था ही नहीं, कुर्सी थी ही नहीं।
मतलब घर के जो भी काम कर रहे हैं तो उकड़ू बैठ के ही होते थे, तो उकड़ू बैठने की जो आदत थी, एक तो हम ओवर ईटिंग नहीं करते थे उसमें, क्योंकि पेट दब जाता था। जब से डाइनिंग टेबल आई है तब से जो है हम डाइनिंग टेबल पे बैठ के खाना खाते हैं तो हमारा फ्री हो जाता है, जितना मर्जी खाते हैं। दूसरा, हम जो भोजन करते हैं वो बातचीत करते करते करते, हम कितना ले लिया, कितना इंटेक हो गया नहीं पता लगता। पहले भोजन और भजन हमेशा बोला गया है कि एकांत में करना चाहिए, ताकि हम उस भोजन का पूरा स्वाद ले लेके उसको अपने शरीर के न्यूट्रिशन वैल्यू मिलती है। अगर उसका स्वाद लेके खाए, पूरा सलाइवा उसमें जीव का मिले, भोजन में मिठास आए और उसका आनंद ले। लेकिन अब हमारा जो खान पान है उसमें काफी बदलाव आया है, वो लाइफ स्टाइल के कारण मानो या किसी कारण से भी, हम एक टाइम में एक ही साथ दो तीन सब्जियां लेके चलते हैं, गर्म ठंडा लेके चलते हैं, विपरीत आहार भी एक साथ लेके चलते हैं। विपरीत आहार, आप एक ही डाइनिंग टेबल पे एक समय के भोजन में देखिए, दही भी होती है, नींबू भी होता है, अचार भी होता है, उसके जस्ट बाद चाय या कॉफी भी ले लेते हैं, मीठे में हम खीर भी ले लेते हैं। तो क्या हो गया, विपरीत प्रकृति के हो गए दो तीन भोजन, खीर के साथ दही और दही के साथ चाय, या दही के साथ है जो है जो विपरीत प्रकृति के फूड है वो हम अगर ले लेते हैं, तो शरीर एक दो बार तो एडजस्ट कर लेता है, लेकिन कई बार बॉडी फिर रिएक्ट करना शुरू कर देती है। और मौसम से का भी प्रभाव है हमारे भोजन और खान पान पे पड़ता है। जैसे मौसम सर्दी से गर्मी की तरफ आ रहे हैं, जठराग्नि वीक होती जाएगी, पाचक रस कम निकलेंगे, हमारी हैबिट बन जाती है कि हमने सर्दियों में तो यही भोजन करते थे, कोई परेशानी नहीं थी, लेकिन जो जो गर्मी आएगी जठराग्नि कमजोर होगी है, तो एक तो डाइजेस्ट कम होगा, दूसरी भूख कम लगेगी वीक और हम उसी प्रकृति का आहार जो है लेते जा रहे हैं। शाम को भी हम जो है अनजाने में जैसे दही का प्रयोग कर रहे हैं, लेकिन दही का प्रयोग हमें हमारी जो संस्कृति है, भारतीय जो संस्कृति है, जो आहार के बारे में बताती है कि हमें दोपहर तक लस्सी दही का प्रयोग करना चाहिए, दोपहर बाद नहीं। हम शाम को भी कढ़ी खा रहे हैं, हम शाम को भी दही और रायता ले रहे हैं, तो ये जो विपरीत प्रकृति के आहार हैं, जो विरुद्ध वातपित्त कफ को बढ़ाते हैं या पित्त को बढ़ा देते हैं, कईयों की एसिडिटी प्रकृति होती है, कईयों की वात प्रकृति ऐसी होती है जो ज्वाइंट पेन को पैदा करती है, अगर हम थोड़ा सा भी ध्यान रखें खान पान का, तो जो है ये हमारे शरीर के विकार उत्पन्न नहीं होंगे। बीमारियां नहीं कह सकते हम इनको, विकार बोलते हैं वातपित्त कफ का, जो आयुर्वेद का सिद्धांत है। अब जैसे मौसम चेंज हो रहा है, मौसम चेंज होने से ये जो मौसम है ये कफ प्रवृत्ति का, इसमें कफ बढ़ता है, और बहुत सारे को तो बोलते हैं भाई वायरस का प्रकोप हो गया, वायरस मौसम जैसे ही चेंज होगा भाई वायरस बढ़ गया है, बुखार तो आना निश्चित है, हुआ आएगा और हो भी रहा है, क्योंकि कोरोना के बाद जो है कोरोना का वायरस म्यूटेट हो रहा है, और म्यूटेट होने से वो रूप बदल बदल के बार बार बुखार का। लेकिन एक ही घर में सभी लोगों को नहीं होता, एक घर में जिनकी इम्यूनिटी वीक है उनको ये पकड़ता है, और बाकी सही भी रहते हैं घर के व्यक्ति। तो अपने योग जो है ना हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है, इसलिए योग जो है डे टू डे की लाइफ में अपनाने की चीज है, पढ़ने पढ़ाने की भी है, एजुकेशन का भी विषय है, लेकिन प्रैक्टिकल जो एस्पेक्ट है इसका, जैसे आसन प्राणायाम का हम अभ्यास करें तो हमारी जो मसल्स हैं वो स्ट्रॉन्ग होंगे, हमारा जो लंग्स है वो स्ट्रॉन्ग होंगे, हमारी जो वाइटल एनर्जी है वो बढ़ेगी, और भूख अच्छी लगेगी, भूख अच्छी लगेगी तो नींद भी अच्छी आएगी, और सही रहेंगे, हेल्दी रहेंगे। इसलिए कुछ जो आसन है, बहुत जरूरी नहीं हम डिफिकल्ट पोस्चर्स करें, बहुत हल्के फुल्के अपनी एज के अकॉर्डिंग सभी व्यक्तियों को आसनों का अभ्यास डे टू डे की लाइफ में जरूर करना चाहिए। अपने शरीर के लिए 24 आवर में से आधा घंटा, ओनली हाफ एन आवर अपने शरीर के लिए निकाल लें, तो निश्चित रूप से बहुत सारे इंटरनल जो ऑर्गन है हमारे, डाइजेस्टिव सिस्टम है, रेस्पिरेटरी सिस्टम है, हमारा जो है पैनक्रियाज ग्लैंड है, डायफ्राम है, इंटेस्टाइन है, ये सब सारे सही हेल्दी काम करेंगे। हेल्दी काम करेंगे तो बहुत सारी विकृतियां जो है शरीर में उत्पन्न नहीं होगी। अब इन डिजीज को हम योग में पढ़ाते हैं बच्चों को, बहुत सारों को कॉन्स्टिपेशन हो जाता है। कॉन्स्टिपेशन का मतलब क्या है भाई, हमारा या तो स्ट्रेस है, या हमारा जो खान पान है वो
वो घर की रसोई से बाहर निकल गया है, हम मार्केट की तरफ चले गए हैं। मार्केट से जो है भाई थोड़ा सा भूख लगी, कुछ भी चिप्स लेके खा लिए, कोल्ड ड्रिंक्स ले ली या समोसा बर्गर पिज्जा वगैरह ले लिया, तो उसमें क्या है न्यूट्रिशन वैल्यू कम होती है, रफेज कम होता है, उसमें रिफाइंड फूड रिफाइंड ज़्यादा होता है, तो वो आंतों के साथ चिपक जाता है। तो उसके लिए हम बार बार बच्चों को बोलते हैं भाई आप सैलड लीजिए, आप अपने घर की रसोई का भोजन लीजिए, उस वो अमृत होता है अमृत, अपने घर की रसोई का भोजन। एक तो उसमें माँ के आशीर्वाद होता है, दूसरा माँ जो भी भोजन रसोई में पकाएगी वो बिल्कुल साफ सुथरा अच्छी भावनाओं के साथ पकाएगी, ताकि मेरे परिवार का अच्छे से पोषण हो और वो आगे बढ़े जीवन में। मार्केट में वो बात नहीं है, मार्केट तो एक कमर्शियल चीज बन गई है। मार्केट में क्या है, वो वहीं किसी भी गंदे हाथों से बना रहा है, गंदे हाथों से बना रहे बैक्टीरिया है उसमें लग जाते हैं, बहुत सारी जो डिजीज का कारण भी बनते हैं, जैसे टाइफाइड है, वो मोस्टली गंदा भोजन करने से इन आंतों में बैक्टीरिया उत्पन्न हो जाते हैं, वो लंबा बुखार म्यादी जैसे बुखार बोलते हैं। तो हमें कोशिश, हम तो ने तो हाथ धो के भोजन किया, लेकिन बनाने वाले ने कैसे बनाया, अच्छी प्रिपरेशन हुई कि नहीं हुई, उस चीज का देखो हम अंदर जाके रसोई में किचन में उनकी मैं नहीं जान सकती। तो कोशिश करो आपके घर की जो बासी रोटी है ना वो भी अमृत है। तो अपने घर में मान लिया टाइम की देखो शॉर्टेज है, भागा दौड़ी की लाइफ है, सभी की लाइफ में दिक्कत है, तो कोई बात नहीं, शाम को जब आपने रोटी खाई एक दो रोटी बच गई, सुबह वही आप खा सकते हो, वो अमृत के समान उसको फेंको मत, बहुत अच्छी वो, क्योंकि उसमें सभी का प्यार है और आपकी मेहनत है, प्लस आपकी मेहनत का वो जुड़ा हुआ है। तो ये थोड़ा भोजन के साथ है कि हमारी जो है खान पान अच्छा होना चाहिए और जिससे हमारा शरीर सही रहे। अब सामाजिक व्यवस्था हमारी कैसे अच्छी रहे, उसके लिए भी महर्षि पतंजलि ने यमों का वर्णन किया है, यम यंति निवर्तयन्ति इति यम। यम जो है वो सामाजिक बुराइयों का निवारण करते हैं, इनका भी हमें अध्ययन हर रोज पालन करना होता है। अब समाज में हिंसा होगी तो वो समाज अच्छे से प्रोग्रेस नहीं कर पाएगा, तो इसलिए समाज में शांति होना बहुत जरूरी है। आप घर से आए हैं, आप घर सही सुरक्षित पहुंचेंगे या नहीं पहुंचेंगे ये आपके मन में विचार होगा तो आप काम कैसे करेंगे। काम शांति के माहौल में होता है, अच्छा जो समाज होता है जिसमें शांति है, सत्य का पालन करते हैं, चोरी जानी हो जहाँ विश्वास है एक दूसरे के ऊपर, अपने ऊपर नियंत्रण है, अपनी इच्छाओं के ऊपर नियंत्रण है, अपनी ज्ञान इंद्रिय कर्म इंद्रियों के ऊपर अगर आपका नियंत्रण है तो निश्चित रूप से हम एक बहुत अच्छे समाज में रहते हैं और निश्चित रूप से हमारा समाज अच्छा है, क्योंकि यहाँ ऐसी कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, थोड़ी बहुत है छुटपुट ऐसे दिमाग के जो शैतानी दिमाग है कुछ बाधाएं डेली समस्याएं क्रिएट करते रहते हैं, कोई चोरी कर रहा है, कोई मर्डर कर रहा है, ये सामाजिक मानसिकता की विकृति है। तो ये उसको हम कंडम करते हैं, उसको अप्रिशिएट नहीं करते कि उसने चलो बहुत अच्छा काम किया समाज में, हम उसको कंडम करके उसको एहसास कराते हैं कि फिर आप समाज के लिए अच्छा काम नहीं कर रहे हैं, और बिल्कुल नहीं मानता तो लास्ट में उसको सुधार गृह में भेज दिया जाता है कि भी आप यहाँ रह के अपने आप को सुधारें। तो सामाजिक विकृतियों को भी दूर करता है, और योग जो है प्रेरणा देता है व्यक्तित्व विकास के लिए, उसमें नियम काम करता है, हर व्यक्ति चाहता है मेरी पर्सनालिटी सुंदर हो, उसके लिए नियमयन्ति प्रेरयन्ति इति ही नियम, यानी हर रोज जो प्रेरणा दी आप क्या करें डेली जिससे आपकी पर्सनालिटी बहुत सुंदर उभर के आए। भगवान ने तो आपको बहुत सुंदर बना के भेजा, शारीरिक रूप से भी मानसिक रूप से भी, लेकिन हम जो है अपने शरीर को, मैंने बताया ना भाई कुछ खान पान की वजह से भी या लाइफ स्टाइल की वजह से गड़बड़ कर देते हैं, तो उसको भी ठीक करने के लिए हमें हर रोज योग प्रेरणा देता। कैसे देता है भाई, आप शौच का ध्यान रखिए, स्वच्छता का ध्यान रखिए, आप अपने शरीर की भी स्वच्छता रखिए, मन के विकारों की भी स्वच्छता रखिए। हम शरीर को तो रोज धो लेते हैं स्नान करके, साफ सुथरे कपड़े भी पहन लेते हैं, लेकिन मानसिक जो विकृति भीतर जो चल रही है, काम क्रोध लोभ मोह ईर्ष्या द्वेष, उसको कैसे ठीक करें, उसको भी ठीक करने के लिए हर रोज योग प्रेरणा देता है कि भाई इन विकारों को भी दूर कीजिए, अपने सामर्थ्य के अनुसार मेहनत कीजिए, और उस मेहनत का जो फल मिलता है उसमें संतोष भी करिए। मान लिया आपकी इच्छा अनुसार रिजल्ट नहीं आता है तो अपनी कमियों को इवेलुएट करते हुए नए सिरे से
इतनी मेहनत कीजिए कि आपकी सफलता आपके कदम में हो, जो आप बनना चाहते हो बन जाए। और डेली स्वाध्याय करिए, अपने दिन का पूरे दिन का इवैल्यूएशन डेली करिए, भाई अच्छा काम किया है मैंने, किसी दूसरे की मदद की है, या मेरे से किसी के ऐसे शब्द निकल गए हैं जिससे भावनाएं हर्ट हो गई हैं, तो उसके लिए पश्चाताप भी करिए। और परमात्मा के प्रति तो समर्पण का भाव होना ही चाहिए, क्योंकि आज से मैं तो चलो 60 साल की हो गई हूँ, 60 साल पहले मेरा कोई अस्तित्व नहीं था, और 10-20 साल बाद मैं बिल्कुल इस धरती पर रहने वाली नहीं हूँ, कोई नाम मेरा लेने वाला नहीं है, तो उस परमात्मा ने मुझे भेजा है। और वही हम सबको भी जाना, परमात्मा जो है परम पिता है, उसी ने भेजा है यहाँ खेलने कूदने के लिए सृष्टि में, जो है अपना रोल प्ले करने के लिए, तो उसको भी हमें हमेशा याद करना चाहिए, अपने भौतिक माता पिता के साथ साथ उस परम सत्ता से भी जुड़े रहना चाहिए। और तीसरा जो आयाम हमने बोला, वो जो फिजिकल फिटनेस का हुआ, आसन, आसन तो बहुत सारे असंख्य हैं, लेकिन मैंने कहा कि अपनी सुविधा अनुसार कोई 20 आसन कर ले, कोई 10 आसन कर ले, आधे घंटे में बहुत सारे आसन हो जाते हैं, आगे मुड़ने वाले, पीछे मुड़ने वाले, दाएं बाएं ट्विस्टिंग बैलेंसिंग, तो ये करके हम अपने जो मसल्स हैं, इंटरनल सिस्टम्स हैं, इनको सही रख के जो है प्राणायाम का भी 10-1 मिनट अभ्यास करना चाहिए, ताकि हमारे लंग्स की कैपेसिटी बढ़ी रहे और हमारा जो वाइटल एनर्जी है, जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है, जो इम्यून सिस्टम है हमारा, वो स्ट्रांग रहे। इसके साथ साथ आज के दिन बहुत सारा पॉल्यूशन जो है हम देखते हुए आ रहे थे, विजिबिलिटी मुश्किल से 500 मीटर की थी, तो इस विजिबिलिटी में यूँ मान लो कि सारा जो है वो लंग्स में ही जा रहा है हमारा, नाक के थ्रू इतना पॉल्यूशन हम डेली ले रहे हैं, और एलर्जी भी बहुत हो रही है, भौतिक प्रकृति से हम थोड़ा सा दूर हटते जा रहे हैं, लाइफस्टाइल जो हमारा अलग हो रहा है, तो जैसे घरों में कर्टेन हिलाया तो बैक्टीरिया डस्ट वगैरह होते हैं, तो आपको छींकें आनी शुरू हो जाती है, क्योंकि नाक की सेंसिटिविटी बढ़ जाती है। हमें नाक की सेंसिटिविटी को कम करना है, उसको हम महर्षि पतंजलि ने, हठ योगियों ने जो षटकर्म का प्रावधान किया है, उसमें रवण नीति है, सूत्र नीति है, जल नीति है, उसके माध्यम से हम अपनी नासिका की जो सेंसिटिविटी है उसको कम कर सकते हैं, जिससे जो है एलर्जी को दूर किया जा सके। एलर्जी बाकी षटकर्म भले ही कम कर ले, लेकिन ये नासिका जो है ना, ये सुंदरता के लिए नहीं है, इसका बहुत बड़ा रोल है। ये ईड़ा और पिंगला आपके मूड को जो है फिक्स करती है, आपकी दाई नासिका चल रही है तो आप कहेंगे आज तो बड़ा मूड है, काम करने का बहुत अच्छा मूड, आज मन करता है कि मैं बहुत काम करूं। कई बार कोई दूसरे बंदे की दाई नासिका एक्टिव है, दाई नाड़ी सूर्य नाड़ी, तो कहेगा चलो भैया आज ये काम करते हैं, तो आपको भी नहीं, आज तो बहुत सुस्ती है, आज मन नहीं है, तो इसका मतलब उस दिन आपकी जो है बाई नाड़ी, एड़ा नाड़ी जो एक्टिव है। तो ये जो मूड है काम करने का, भोजन का, ये सारा हमारी नाड़ियों का विज्ञान है, ईड़ा और पिंगला नाड़ी का ये सारा खेल है हमारी, जिस समय जो सी नाड़ी एक्टिव होती है हम उसी के अनुसार काम करते हैं। भोजन का भी यही है, जिस टाइम हमारी पिंगला नाड़ी एक्टिव है तो हमें बहुत अच्छी भूख लगेगी, मन करेगा कुछ खाएं, लेकिन जब ईड़ा नाड़ी एक्टिव होगी तो क्या लगता है, नहीं आज तो सुस्ती सी है, कुछ खाने का भी मूड नहीं है। ऊपर सूरज जो एनर्जी का बहुत बड़ा देवता है, जिस दिन बादल होंगे उस दिन मन में थोड़ी सी बेचैनी होती है। जो जो सूरज देव चढ़ेगा, धूप अच्छी खिली होगी, जठराग्नि उतनी प्रदीप्त होगी, मतलब भूख लग जाएगी आपको, और सूरज निकलने के 2-2.5 घंटे तक हमें सुबह का भोजन कर लेना चाहिए, ताकि जो पाचक रस है वो सही से भोजन को पचा सके। तो ये जो भोजन का और नाड़ियों का विज्ञान आपस में जुड़ा हुआ है, और आपका जो मूड है उसको भी, ये काम करने की जो शैली है उसको भी ये ईड़ा और पिंगला नाड़ियाँ ही सही करती हैं। तो इन ईड़ा और पिंगला नाड़ी का स्वस्थ होना नितांत आवश्यक है, उसके लिए आप जो है षटकर्म का नीति करें या कपालभाति करें, जिससे आपका जो है पेट भी सही रहे और ये एलर्जी भी दूर हो जाए। और बाकी जो है थोड़ा सा मैं तो यही बताती हूँ सभी को कि डेली जो है आपको सरसों का तेल नाक में लगाना चाहिए, जो जिसमें वो जो थोड़े से इचिंग सी होती है ना, वो तेल लगाना चाहिए, जिससे नाक की जो सेंसिटिविटी है वो कम हो जाए, सेंसिटिविटी बढ़नी नहीं चाहिए। अब क्या होगा, जैसे मान लिया
भाई सभी के घरों में रखते हैं कपड़े, हमने सर्दियों के रखने हैं और गर्मियों के निकालने हैं, तो वो माइट्स हो जाते हैं, उनमें एक स्मेल आती है और फिर छींके आके जुकाम बुखार जैसी हालत हो जाती है। तो अब बताओ, उन कपड़ों को फेंक तो सकते नहीं है और नाक को भी नहीं बदल सकते, तो भाई मौसम तो अपने अनुसार ही चलेगा, तो हम अपने नासिका को अपनी कोशिश करके ठीक कर सकते हैं, सेंसिटिविटी को ठीक कर सकते हैं। इसी तरह अब जो भोजन में क्या है, एसिडिकता से ज्यादा बढ़ती जा रही है, तो पित्त बढ़ जाता है। अब गर्मी आएंगी, पित्त बढ़ेगा ही बढ़ेगा, जिनका नहीं बढ़ता उनका भी मोस्टली हो जाता है। तो उसमें हम वमन के साथ सुबह उठते ही खाली पेट पानी पी के वमन करके एक्स्ट्रा पित्त को बाहर निकाल के, और भोजन जो है थोड़ी गर्म तासीर का कम लेके ठंडी तासीर का, यानी मौसम के अनुसार। गर्मी आएगी तो फूड पॉइजनिंग भी बहुत होगा। एक तो हमें बाहर का भोजन से बचना, क्वेश्चन आंसर भी हां हम लोग करो उस टाइम क्या होती है। चलो कंक्लूड थैंक यू। तो मैंने बताया योग के बहुत सारे डायमेंशन है, बहुत हमारा शारीरिक मानसिक आध्यात्मिक यानी संपूर्ण व्यक्तित्व का विकास योग करता है। बहुत सुंदर शरीर, सभी चाहते हैं हमारा शरीर सुंदर हो, तो योग करो। निश्चित रूप से आप जो है योगी की तरह, आप जैसे बाहर कोहरा दिखता है ना हमारे ऋषि मुनियों पे, हम ऋषि मुनियों की संतान है, हम कहीं बाहर से नहीं आए, हमारा डीएनए वही है, तो आपके चेहरे भी ऐसे ही चमकेंगे। इसलिए 10-20 मिनट आप योग को अपने जीवन में अपनाएं, तो देखो बिना पैसे के आप स्वस्थ रहोगे, हेल्दी रहोगे, हेल्दी रहो, खुश रहो, मस्त रहो। ये मेरा आपसे valuable insights with us. Your session actually was full of enthusiasm and valuable knowledge. Now I request Dr. Sadhana Duneria, Professor and Head Department of Yoga, Barkatullah University, Bhopal, to deliver the next plenary lecture. Dr. Sadhana is a PhD and MA in Yoga, SOL, Science of Living and Preksha Meditation, MA in Sanskrit and a PG Diploma in Naturopathy and Yogic Science. Presently, she is working as the head of Department of Yoga, Barkatullah University, Bhopal. She is a member of Curriculum Designing Committee of Rajya Shiksha Kendra Government of Madhya Pradesh. She has organized 7 international online conferences, 40 national level conferences and seminars, 4 CME programs and 10 state level workshops. She has also organized expert lectures by renowned spiritual gurus. She has been conferred with the recognition of state government for an outstanding contribution in the field of yoga education during year 2007-8, and she has also got a letter of commendation, that is Prashasti Patra, that has been presented to her by Honorable Chief Minister of Madhya Pradesh. We welcome you, ma'am. Over to you, Sadhana ma'am. Okay. Om Sahana Bhavatu Sahanam Bhunaktu Sahaviram Karavavahi Tejasvinavadhitamastu Ma Vidvishavahi. Om Shantihi Shantihi Shantihi. मैं अध्यक्ष महोदय से अनुमति चाहूंगी कि मैं अपनी बात रख सकूं। जी प्लीज प्लीज शुरू करें आप। जी बस मैं सारे सारे स्पीकर से रिसोर्स पर्सन से यही कहना चाहूंगा कि हम लोगों के पास 20 मिनट का टाइम अलॉटेड है, तो उसमें थोड़ा सा 20 मिनट का ख्याल रखें, क्योंकि इसके बाद क्वेश्चन आंसर सेशन भी हम लोगों का होना है और उसके बाद फिर हम लोग नया सेशन हम लोगों का भी शुरू करना है। थैंक यू वेरी मच। सर्वप्रथम मैं विश्वविद्यालय आयोजकों को धन्यवाद देती हूँ, जिन्होंने ये राष्ट्रीय सेमिनार का आयोजन किया है। तो विषय है रिसर्च इन योग एंड एलाइड डिसिप्लिन्स। विषय बहुत अच्छा है। अभी मेरी जो पूर्व वक्ता थी जगवंती जी, इन्होंने जो जीवन से जुड़ी हुई चीजें हैं बहुत ही रोचक ढंग से बताई, उसी विषय को थोड़ा समय आगे को ले जाते हुए अपनी बात को आपके समक्ष रखूंगी कि योग बहुत छोटा सा शब्द है, 2 अक्षर का एक शब्द है, लेकिन पूरे विश्व को, पूरे ब्रह्मांड को अपने में समाये हुए।
कोई विषय ऐसा नहीं है जो योग में समाहित ना हो सकता हो। हिंदी इंग्लिश कोई भी चीज लीजिए तो योग से जुड़ी हुई। और योग का प्रचलन यद्यपि पूर्व में अभी कुछ साल पहले उतना नहीं था, जो हमारी संस्कृति का आधार स्तंभ है, लेकिन मध्य काल में किसी कारणवश इसकी इतनी थोड़ी सी प्रचलन कम हुआ। और 2015 से माननीय प्रधानमंत्री जी ने जब से अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस आरंभ किया, तब से समूचे विश्व ने इसको बहुत सहर्ष स्वीकार किया। क्यों किया? क्योंकि आज हम जिस तनाव से गुजर रहे हैं, नोइंगली अनोइंगली हर व्यक्ति, हर बच्चा, हमें कहूं कि हर जीव तनाव से ग्रस्त है। और महर्षि पतंजलि ने इस तनाव को क्लेश के रूप में अपने योग सूत्र में बताया कि ऐसे देखिए कि इस आज अनुसंधान की योग में आवश्यकता क्यों पड़ी, क्यों मेडिकल फील्ड अनुसंधान योग में रिसर्च कर रहा है? क्योंकि योग के माध्यम से, ये मंत्रों के माध्यम से हम जो योग की चिकित्सा दे रहे हैं, उससे चिकित्सा, यद्यपि हम ये भी कहेंगे कि योग चिकित्सा नहीं है, योग प्रिवेंटिव है। योग प्रिवेंटिव है, योग आपके ऑर्गन्स को, आपके सिस्टम को इतना स्ट्रॉन्ग कर देता है कि बाहरी वायरस आपके ऊपर आक्रमण नहीं करता है, और यदि करता भी है तो बहुत सहजता से बाहर चला भी जाता है। कारण यह है कि हमारे सिस्टम को वीक करने का कारण कहाँ है? हम यदि मूल में जाएं तो क्लेश, उन्होंने बताया कि क्लेश के कारण हम कर्म करते हैं, और कर्म के कारण जो संस्कार एकत्रित होते हैं, उन संस्कारों के माध्यम से जो नेगेटिविटी हमारे अंदर उत्पन्न होती है, वो हमारे सिस्टम को डैमेज करती है। अब वो हमारे सिस्टम को किस प्रकार डैमेज करती है कि हमें शुरू में पता ही नहीं पड़ता, और हम धीरे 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 अनेक साइकोसोमेटिक डिसऑर्डर से ग्रसित होते चले जाते। साइकोसोमेटिक डिसऑर्डर का कारण ही स्ट्रेस है, और स्ट्रेस का कारण है तनाव, क्लेश। तो आप सोचिए, योग सूत्र में क्लेश की वर्णन कितने हजारों वर्ष पहले कर दिया गया। फिर महर्षि पतंजलि कह रहे हैं कि इन क्लेशों का निवारण आवश्यक है, और इन क्लेशों का निवारण कैसे आवश्यक है कि जहां से ये स्टार्ट हो रहे हैं, आप वहीं जाकर इनको कर्म करिए। ते प्रति प्रसव गे या क्लेशा या ध्यान गे या ध्यान के माध्यम से हम क्लेशों को नियंत्रित कर सकते हैं। क्योंकि यदि अंदर किसी भी प्रकार का डिस्टर्बेंस है तो आप कोई भी कार्य अच्छे से नहीं कर सकते। यहाँ तक कि कोई छोटा सा भी कार्य होगा आपके घर का, वो भी आप बहुत अच्छे से नहीं कर पाएंगे। क्योंकि मन में विचार कुछ है, हाथ में कुछ है, कर हम कुछ और है। तो ये तो चीजें हैं। योग आपको आत्मबल देता है, योग आपको आत्मनियंत्रण देता है, योग आपके निर्णय की क्षमता को बढ़ाता है। और इसीलिए यही मुख्य कारण है कि माननीय प्रधानमंत्री जी योग को निश्चित रूप से सभी के लिए करना चाह रहे हैं और हो रहे हैं। लेकिन मैं यहां ये कहूंगी कि एक दिन के योग से हमें फर्क नहीं पड़ेगा। हम जब तक इसको अपने जीवन का अभिन्न अंग नहीं बनाएंगे, तब तक हम इसके लाभ से बराबर वंचित रहेंगे। तो योग सूत्र एक्चुअली एक ऐसा शास्त्र है, एक ऐसा टेक्स्ट है कि यदि हम उसके एक सूत्र को भी ले लें तो हम अपने इस जीवन को निश्चित रूप से बहुत सफलता पूर्वक अपने जीवन का निर्वहन स्वस्थ रहकर कर सकते हैं। योग क्या है? तो योग से आप, महर्षि पतंजलि ने अष्टांग योग बताया, यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधि अष्टह अंगा। अर्थात ये जो आठ अंग हैं, ये आपके जीवन को संचालित करते हैं। आपके यम, आप मेरे पूर्व वक्ता ने बता दिया है, यम सामाजिक है, आप पालन करते हैं, इससे समाज भी लाभान्वित होता है। नियम का हम पालन करते हैं, हम स्वयं लाभ लेते हैं। आसन से आपका शारीरिक स्वास्थ्य प्राप्त होता है। कैसे? कि आसन आपके इंटरनल ऑर्गन्स की मसाज करता है,
जब आसन के प्रैक्टिस से इंटरनल ऑर्गन्स की मसाज होती है तो उनकी क्रियाशीलता, उनकी कार्य शक्ति, उनकी कार्य क्षमता प्रॉपर होती है। जिस ऑर्गन से जो हार्मोन का सीक्रेशन है वो प्रॉपर मात्रा में होता है और प्रॉपर प्लेस पर पहुंचता है। फिर प्राणायाम की बात आती तो प्राणायाम आपके मेंटल स्ट्रेंथ को बढ़ाता है, आपकी मानसिक शक्ति को में वृद्धि करता है। देन बात आती है प्रत्याहार की, हमें क्यों साइकोसोमेटिक डिसऑर्डर हो रहे हैं, क्योंकि हम अपने आप में व्यवस्थित नहीं, हम इतने चंचल हैं अंतः स्तर पर कि अभी हमारे पास, हम यहाँ कॉन्फ्रेंस में बैठे हैं, मैं आपसे बातचीत कर रही हूँ, या इतने में कोई फोन आता है या किसी ना, तो मैं ये छोड़ करके जो इंपॉर्टेंट होगा वहां चलना, वहां मैं आपको पार्ट देती हूँ। जब ये जो दो प्रकार की चीजें होती हैं एक साथ तो हमारा ध्यान भंग होता है, तो हम जो कार्य कर रहे थे वो कार्य भी पूरा नहीं होता और जिस कार्य को करने जा रहे हैं उसमें भी सफलता नहीं मिलती। इसलिए एक ही साधे सब सदे, सब साधे सब जाए, तो एक बार में एक कार्य पूर्णता से और बिल्कुल मन से, मन कर्म वचन से करिए। फिर और प्रत्याहार है सबसे बड़ी कि आपके सेंसेस को कंट्रोल करता है। पांच जो ज्ञानेंद्रियां हैं जिनके माध्यम से हम समाज की ओर, भौतिकता की ओर बढ़ते जाते हैं, वो हमको कंट्रोल स्वतः आता है। देखिए एक कंट्रोल ऐसा आता है कि मैंने कोई जानवर है, मैंने रस्सी से बांध के उसको रखा, जैसे ही रस्सी मेरे हाथ से छूटी वो भाग जाएगा रस्सी के साथ, ये मन उससे भी ज्यादा तेज गति से दौड़ता है। तो इस गति, इस मन को ना दौड़े इसके लिए विषय वही है, भौतिक स्थिति वही है, लेकिन मन में इतनी स्थिरता, इतना नियंत्रण आ जाना चाहिए कि उन स्थितियों के रहते हुए मन में विचार का आवागमन ना हो, यही योग है। और योग इसलिए आवश्यक है कि पहले के ऋषि मुनि भाई घर से बाहर जाकर मन में तप करते थे और तप के लिए एकांत आवश्यकता, लेकिन हम घर में रहकर के भी आज की व्यवस्था में योग को अभ्यास कर सकते हैं। योग का सबसे पहले हम स्वयं को स्वस्थ करेंगे, परिवार को स्वस्थ करेंगे, देन समाज को स्वस्थ करेंगे। तो मैं जो प्रत्याहार की बात कर रही थी, प्रत्याहार बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे स्वयं के लिए, परिवार के लिए और समाज के लिए। प्रत्याहार की कमी के कारण ही आज हम शैक्षणिक संस्थानों में, समाज में, वातावरण में बहुत ज्यादा अराजकता का, अराजकता को देख रहे हैं। इस प्रत्याहार का नियंत्रण आने पर हम इस अराजकता में के ग्राफ जो नित्य प्रति बढ़ता जा रहा है, निश्चित रूप से इस ग्राफ को कम किया जा सकता है। और इस प्रत्याहार को पाने के लिए हमारा आसन और प्राणायाम मस्त है, और प्राणायाम मस्त है क्योंकि प्राण जो है एक ऐसा वाइटल फोर्स है, ऐसी प्राणिक शक्ति है जो आपको नियंत्रित करती है, आपके प्राण को सुषुम्ना में स्थिर करने की एक कला देती है। अब आप सोचिए ये प्राण यदि इतना इंपॉर्टेंट है कि प्रत्याहार को भी हमें नियंत्रण में लेने की कला सिखाता है। अब प्राणायाम ऋषि पतंजलि कहते हैं पश्चिम में सती श्वास प्रश्वास योग गति विच्छेद प्राणायाम, और इस प्राणायाम को पाने के लिए उन्होंने आसन के लिए कहा कि स्थिर सुखम आसनम प्रयत्न शैथिल अनंत समापत्ति व्याम, और ये जब होता है तब कहते हैं ततो द्वंद्वान विगार, जो ड्वेलिटी के कारण, हमारे क्लेश के कारण जो ड्वेलिटी आ गई थी, नेगेटिविटी के कारण जो ड्वेलिटी आ गई है चित्त में, मन में, उस ड्वेलिटी को आसन समाप्त करता है। अब जब ड्वेलिटी समाप्त हो गई तो महर्षि पतंजलि कहते हैं ततः क्षीयते प्रकाशावरणम धारणा सुच योग्यता मनसा, अर्थात हमारे अंदर जो कलुषता है, जो अज्ञानी है, अज्ञानता है, ये समाप्त होती है और हमारा मन कंसंट्रेट एकाग्रता के लिए तैयार हो जाता है। हम एकाग्रता की के ग्राफ में आगे बढ़ने लगते हैं, अर्थात अब ये जब एकाग्रता बहुत आगे बढ़ जाती है तब प्रत्याहार सिद्ध होता है।
और प्रत्याहार जब सिद्ध होता है अर्थात सेंसेस हमारे नियंत्रण में, हमारी ज्ञानेंद्रिया हमारे नियंत्रण में आ चुकी है, इसके पश्चात आता है धारणा, ध्यान और समाधि। ये एक के बाद एक घटित होने वाली क्रियाएं हैं। हम ये बिल्कुल नहीं कह सकते कि ये धारणा है, ये ध्यान है और ये समाधि। प्रत्याहार से ज्ञानेंद्रियों का नियंत्रण हुआ, देन आपका कंसंट्रेशन स्ट्रॉन्ग हुआ। कंसंट्रेशन ही जब निरंतर रहता है तो उन्होंने कहा धारणा तदेश चित्तस्य, देश बंधस चित्तस्य धारणा, अर्थात आपने किसी स्थान विशेष में अपने मन को लगाया, आप कोई एक कार्य कर रहे हैं वो निरंतर करिए वो धारणा, और उस निरंतरता को बनाए रखिए वो ध्यान, और ये निरंतरता और आगे बढ़ेगी तो समाधि। उदाहरण के तौर पर दूध को आपने अग्नि के गैस के ऊपर रखा, जब उसमें उबाल आया तो वो दूध है। जब गैस अग्नि बराबर दूध के संपर्क में, दूध अग्नि के संपर्क में, तो क्या हुआ, वो दूध धीरे धीरे गाढ़ा होगा और वो किसमें कन्वर्ट होता है, रबड़ी में गाढ़ा हो जाता है। और फिर अग्नि का संपर्क यदि बराबर बना हुआ है तो वो कन्वर्ट होता है मावे में, और मावे मावा कन्वर्ट होता है अनेक मिठाइयों के रूप में। तो धारणा ध्यान में कन्वर्ट होती है, ध्यान समाधि में कन्वर्ट होता है, और समाधि अनेक प्रकार की सिद्धियां देती है। जैसे मावा आपको अनेक प्रकार की मिठाइयां देता है, ऐसे ही समाधि आपको अनेक प्रकार की सिद्धियां देती है। समाधि योग का अंग है, समाधि योग नहीं है, ये ध्यान से सुनिएगा। जन कई लोग कहते हैं समाधि योग है, योग का अंग है, समाधि योग नहीं है, क्योंकि आठ अंगों में समाधि की गणना की गई है, समाधि को योग नहीं बताया। समाधि से जब हम आगे बढ़ते हैं तब योग की स्थिति प्राप्त करते हैं, इसीलिए योग साधन भी है और योग साध्य भी है। बात आती है रिसर्च की, कि इसमें रिसर्च की क्या आवश्यकता आ गई, क्यों हम आज रिसर्च कर रहे हैं। जिसको देखिए वो योग में अनुसंधान करना चाहता है, जो रिसर्च पे है, जो स्कॉलर्स है, वो भी ऐसा टॉपिक लेना चाह रहे हैं जिसमें वो कुछ फाइंडिंग्स प्राप्त कर सके। कारण हम जानते हैं कि योग निश्चित रूप से रिजल्ट देगा, 101% रिजल्ट देता है, यदि किसी व्यक्ति ने प्रॉपर योग की ट्रेनिंग दी और यदि वो कार्य कर रहा है तो उसको रिजल्ट मिलेगा ही मिलेगा। यहां तक कि ऑर्फन चाइल्ड का भी एक रिसर्च भी है, हमारे यहाँ भी है, तो उसमें भी बहुत पॉजिटिव रिजल्ट आए। लेकिन यहाँ जैसे महर्षि पतंजलि ने कहा, सत दीर्घ काल निरंतर सत्कारा से भी तो दृढ़ भूमि, कि अभ्यास ऐसा नहीं है कि आपने महीने में चार दिन कर लिया, आपको 300 दिन अभ्यास करना है। जिस प्रकार हम भोजन करती हैं अपने जीवन को चलाने के लिए, आप एक बार को भोजन छोड़ दीजिए लेकिन अभ्यास को मत छोड़िए। सत्यो दीर्घ काल निरंतर सत्कारा से भी तो दृढ़ भूमि, अर्थात निरंतरता हो, लंबे समय तक हो, और इसके बाद आदर सहित हो, श्रद्धा पूर्वक हो। हमारी किसी के प्रति श्रद्धा नहीं, हमें कोई आया हमने नमस्कार किया हम कह रहे ये कब जाए यहाँ से, तो वैसी ही फीलिंग्स उस व्यक्ति को भी आती है, वो कहता वो मन में सोचता है मुझे यहाँ से चले जाना चाहिए। आप ये अनुभव कीजिए, जब आप कहीं जाते हैं और किसी के घर में आपके आगे बहुत सारा सामान रखा है, ड्राई फ्रूट्स भी है, मिठाइयां भी है, फ्रूट भी है, लेकिन फिर भी आपको लग रहा है कि हमें यहाँ अच्छा नहीं लग रहा, मन ठीक नहीं लग रहा। किसी के यहाँ जाते हैं वो आपको सिर्फ पानी पिलाता है लेकिन फिर भी आपको लगता है यहाँ बैठना चाहिए, क्यों, क्योंकि उस घर की नेगेटिविटी आपको बैठने नहीं दे रही और उस घर की पॉजिटिविटी आपको कहती है रुकिए आप यहाँ से कुछ लेके जाइए। किसके माध्यम से, विचारों के माध्यम से, संस्कार के माध्यम से, इस घर की पॉजिटिविटी के माध्यम से। तो योग तो एक ऐसा माध्यम है, एक ऐसा शक्ति है कि जिससे आप जो चाहें सो प्राप्त कर सकते हैं। आप देखिए जो मंत्र है गायत्री मंत्र पर, त्र्यंबकम पर जो रिसर्च हुई पेशेंट्स को, और म्यूजिक के माध्यम से, म्यूजिक भी योग का ही एक पार्ट है, क्योंकि जब तक कंसंट्रेशन नहीं होगा तब तक संगीत नहीं होगा, और संगीत है तो कंसंट्रेशन है, और कंसंट्रेशन है तो योग है। तो व्यक्ति हमारे जो जो प्राणायाम की मैं बात कर रही थी, प्राणायाम एक बार को आप आसन गलत कर लेंगे तो कोई मसल पुल होगा, 2-3 दिन में ठीक हो जाएगा, लेकिन प्राणायाम कभी भी गलत अभ्यास ना करें।
और उसकी सबसे अच्छी पहचान है कि यदि आपने प्राणायाम का अभ्यास किया है और अभ्यास के उपरांत आप अपने को एनर्जेटिक महसूस नहीं कर रहे हैं, अच्छा फील नहीं कर रहे हैं, तो समझिए कि हम कहीं ना कहीं गलती पर हैं, तो उसको रोक दीजिए। क्योंकि शास्त्र कहता है कीना देखा देखी कीना जो छीजी काया बाड़ा रो। दूसरा, हठ योग में स्पष्ट कहा है कि गलत प्राणायाम का गलत अभ्यास हमको विक्षिप्तता प्रदान करता है जिसका कोई इलाज नहीं। इसलिए सबसे पहले आप श्वास और प्रश्वास पर नियंत्रण प्राप्त करिए, देन होल्ड की बात करिए। प्रारंभ में जाते ही आपने देखा होगा, आप जब निकलते हैं पार्क में देखिए इतनी जोर से श्वास खींच रहे हैं, फिर छोड़ रहे हैं, फिर रोक रहे हैं, कपाल भाती कर, हमको ये पता ही नहीं कि हमें कितना करना है। योग अपनी कैपेसिटी के अनुसार हमें अभ्यास करना है, कैपेसिटी के बियॉन्ड नहीं जाना है। जब जब भी आप बियॉन्ड जाएंगे निश्चित रूप से आप हानि को प्राप्त करेंगे, लाभ प्राप्त नहीं करेंगे। इसलिए हमारी सामर्थ्य क्या है हमें ये देखना चाहिए। कहते हैं कि उतने ही पैर पसारिए जितनी लंबी चादर, तो क्या है योग कहता है योग का अभ्यास करिए चादर बढ़ती जाएगी धीमे धीमे, लेकिन पहले ही दिन आप पूरी चादर को लेना चाहेंगे तो बहुत सारे विकारों से हम ग्रस्त होते चले जाए। महर्षि पतंजलि ने इतने लाभ, तो उन्होंने कहा कि एक ही सूत्र के माध्यम से आप यम का एक सूत्र ले लें, अहिंसा प्रतिष्ठा याम तत् संनिधो वैर त्याग, उसी से आप अपने जीवन की नैया भी पार कर जाएंगे। क्या है, जो अहिंसा में प्रतिष्ठित हो जाता है उसके शरीर से ऐसी रेज निकलती है कि उसके आसपास का वातावरण भी अहिंसात्मक हो जाता है। जैसे मैं इस रूम में बैठी हूँ और मान लीजिए मैं अहिंसा में प्रतिष्ठित हो चुकी हूँ, तो मेरे शरीर से ऐसी रेज निकलेंगी कि इस कमरे के अंदर एंटर करने वाला जीव यदि हिंसात्मक है तो उसकी हिंसात्मक प्रवृत्ति भी गेट से बाहर ही रह जाए। अब रिसर्च की आवश्यकता यहाँ इसलिए है कि हिंसात्मक प्रवृत्ति उसकी गेट से बाहर कैसे रह रही है और कितनी देर के लिए रहेगी जब तक वो मेरे यहाँ संपर्क में है। जैसे ही वो उस गेट से बाहर जाएगा फिर से वो अपने पूर्व गुणों से ग्रसित हो जाएगा। अर्थात मैंने कहा था कि यम स्वयं के साथ साथ समाज को भी लाभ देते हैं, तो ये सही है कि एक व्यक्ति के पालन से दूसरे और अन्य लोग पालित होते हैं। मेरे कहा आज मेरा समय कंप्लीट होने जा रहा है और मैं यही कहूंगी आपसे कि योग करिए, स्वस्थ रहिए, सुखी रहिए, स्वयं सुखी रहिए, परिवार को सुखी रखिए, समाज को सुखी रखिए। योग एक ऐसा माध्यम है कि हम योग के माध्यम से हमारे विद्यार्थी वर्ग बैठा हुआ है, युवा वर्ग है, ये निश्चित रूप से कल हमारे राष्ट्र का कर्णधार है। इसे योग को जीवन का अभिन्न अंग बना के हमारे राष्ट्र को समृद्धशाली बनाना चाहिए। ऐसी मेरी आयोजकों को पुनः आभार व्यक्त करते हुए और आप सबसे माफी भी मांगती हूँ क्योंकि मुझे आना था, जगवंती जी से मिलना भी था, लेकिन फिर आगे कभी देखेंगे, जरूर मिलेंगे। और पुनः आप सभी का आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। और थैंक यू मैम फॉर सच वैल्यूएबल इंसाइट्स, इट वाज क्वाइट इंप्रेसिव डिलीवरी। आई नाउ रिक्वेस्ट डॉक्टर अजय पाल, हेड महेंद्रगढ़ डिपार्टमेंट ऑफ योगा, सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा महेंद्रगढ़, टू डिलीवर द प्लेनरी लेक्चर। डॉक्टर अजय पाल is an accomplished professional in the field of yoga. He is currently serving as an officer on special duty to Vice Chancellor and Director Outreach, Central University of Haryana, Mahendragarh. Dr. Pal is an internal member of Task Force to prepare a roadmap for implementation of NEP 2020 and has received several accolades for his contribution in the field of yoga. We welcome you, sir. Now over to you. ओम श्री सद्गुरुवे नमः। सर्वप्रथम एपी जे विश्वविद्यालय के वाइस चांसलर प्रोफेसर विजयवीर सिंह जी, कन्वेनर प्रोफेसर आनंद प्रधान जी, ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी डॉक्टर विजय कुमार जी और हमारे चेयरपर्सन प्रोफेसर सैयद तारिक मुतरजा जी और स्टाफ मेंबर्स, कलीग्स, डियर स्टूडेंट्स,
welcome in second day of national conference in APJ University organized by School of Education. मैं जैसा कि हमारे के जो प्रीवियस दोनों प्रोफेसर हैं वो सीनियर हैं हमसे, मैडम का हमें प्रत्यक्ष सानिध्य मिलता रहता है और मैडम डॉक्टर प्रोफेसर धुनेरिया जी से आज पहली बार मेरा ऑनलाइन वार्तालाप हुआ है. थैंक यू मैम. आपका नाम बहुत पहले से सुना है मैंने. हमारे साथ डॉक्टर अजय दुबे जी थे और आज अर्पित दुबे जी भी हमारे साथ. इन दोनों के माध्यम से हमने आपका परिचय मिलता रहा है. आज हम जिस उस पर बात करेंगे उसका टॉपिक तो कोई डिसाइड नहीं है. डॉक्टर विजय कुमार जी ने उससे कहा कि सर टॉपिक हम कोई डिसाइड नहीं करेंगे, आपको जो सबसे उचित लगे वो बोलिएगा. चूंकि स्टूडेंट कम्युनिटी है और स्टूडेंट का सबसे अच्छा प्रिय अगर कोई विषय है तो है कैरियर, इससे दूसरा कोई हो नहीं सकता. और मैं दूसरी बात जो कहूंगा वो स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छी है, योग से अच्छा कैरियर कहीं है नहीं आज की डेट. इतनी बड़ी इकोनॉमी आप वर्ल्ड वाइड देखिए ग्लोबली, जितना आप अभी देखिए या पीछे चले जाइए या फ्यूचर में जाइए, क्योंकि आप पीछे का देख सकते फ्यूचर का नहीं देख सकते, इसलिए पीछे की बात करते हैं. तो महर्षि महेश योगी, आपने शायद सुना होगा ना, उनके नाम की मुद्रा चलती है एक देश में और उस मुद्रा की कीमत करीब करीब, मतलब एक्चुअली नहीं कह सकता लेकिन हमारे यहाँ के रुपए के 1000 रुपए के बराबर है जो महर्षि महेश योगी ने चलाई. और महर्षि महेश योगी को पढ़ना चाहेंगे तो आपको उनके बारे में मिल जाएगा, मध्य प्रदेश के रहने वाले थे. आजकल के योगी में आप अगर नाम ले तो बाबा रामदेव जी है, 1000 करोड़ का अंपायर है. मैं बात कर रहा हूं कैरियर की, आप देख लीजिएगा करियर में. आप वर्ल्ड वाइड देखिए, इंटरनेशनल डे ऑफ योगा आने के बाद ICCR है हमारे यहाँ की संस्था, इंडियन काउंसिल ऑफ कल्चरल रिलेशनशिप, सैकड़ों विद्यार्थियों को कल्चरल इन्वेस्टर बनाकर दूसरे देशों में भेजती है. तो एक बहुत बड़ा करियर अपॉर्चुनिटी यहाँ पर भी है. और इसके अलावा बहुत सारे ऐसे योगी रहे जो इंडिया में आए, विदेशी थे लेकिन बाहर जाकर उन्होंने योग का ऐसा प्रचार प्रसार किया कि चाइना जैसा कंट्री जिसको हम अपना अपोजिट मानते हैं लेकिन आप देखिए सबसे ज्यादा योगा टीचर आपको चाइना में मिलेगा. तो कैरियर बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है. न केवल हम इसकी बात कर रहे हैं, हमारे यहाँ आप गुड़गांव में बैठे हैं, गुड़गांव में भी इंडिविजुअल क्लासेस बहुत अच्छे लोग चला रहे हैं, बहुत अच्छा उनका सेंटर वर्क कर रहा है. दिल्ली में भी इसका बहुत सारा स्कोप है. अर्पित दुबे जी मोरारजी देसाई नेशनल इंस्टीट्यूट से आए हैं, बहुत पहले से वर्क कर रहा है. धीरेन ब्रह्मचारी जी ने जब से वहां काम किया है, इंदिरा गांधी उनकी शिष्या थी. आप सोचिए राजनीति हो बिजनेस हो जहां पर देखेंगे आप योग को पाएंगे. तो कैरियर बहुत अच्छा है अपॉर्चुनिटीज, आप उसके बहुत सारे एस्पेक्ट देख सकते हैं. दूसरी बात आती है कैरियर के बाद, बहुत सारे लोग कैरियर में उतना अच्छा नहीं सोचते तो सोचते हैं हम कुछ अपना करें, इंटरप्रेन्योर. आप इंटरप्रेन्योर में देखेंगे तो हम बात करते, हमारा एक जूनियर था आज दुबई में उसकी क्लासेस चलती है, दुबई के बाद उसने जर्मनी में अपना योग सेंटर खोला, जर्मनी के बाद उसने यूके में खोला. और हम ऐसे लोगों को जानते हैं, अभी 2-3 दिन पहले हमारे कुछ मित्र आए उससे मिलने, उन्होंने बताया कि मैं जब लास्ट पैकेज था मेरा 85 लाख का था और मुझे क्या कंपनी ने हायर करना चाहता है, मुझे कभी कभी योग कराना पड़ता था उस कंपनी के मेंबर्स को, चाइना की कंपनी थी और मंथ में 1-2 बार हमें ऐसा करना पड़ता था और वो भी वो छोड़कर चले आए. अब कहां है, अब बैठ गए हिमालय में, क्योंकि जब आदमी को ज्यादा मिल जाता है ना तो फिर उसको छोड़ना चाहता है. इंटरप्रेन्योर में भी बहुत चांसेस है. आज भारत सरकार बहुत सारे ऐसे एंटरप्रेन्योर के लिए हमें प्रोत्साहित कर रही है, ऐसा एटमॉस्फेयर बनाया है कि यूनिकॉर्न कंपनियां कितनी बन चुकी हैं आप सबको पता है. और योगा इज सेल्फ मैनेजमेंट. आज IIT मंडी अभी पोस्ट निकली थी वहां पर PhD के लिए. आप अगर अच्छे हैं योग में, आपका बैकग्राउंड अच्छा है तो आप आइए IIT आइए, हम आपको PhD कराएंगे. IIM में गीता भगवत गीता पर मैनेजमेंट की क्लास चलती है और भगवत गीता क्या है, योग का एक प्रमाणिक ग्रंथ है. और जैसे बात करें रिसर्च की, अभी मैडम ने बात की रिसर्च, मैंने किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी से रिसर्च किया 2005 में, मैं वहां गया और तब से आज तक किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी ही नहीं, ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज का, दिल्ली का हो चाहे ऋषिकेश का हो चाहे पटना का हो चाहे रोहतक का हो, सब में डॉक्टर साहब रिसर्च चल रही है. और ग्रांट हमारा इंडियन
सीसीआरआई में सेंट्रल काउंसिल ऑफ रिसर्च न्यू एंड नेचुरोपैथी मिनिस्ट्री ऑफ आयुष है, इतनी जल्दी ग्रांट किसके लिए देते हैं? मैंने खुद उस समय पीएचडी की थी, मुझे ग्रांट दी और आज भी वो ग्रांट जारी है। तब तो 30 लाख लिमिट होती थी, अब 70 लाख है। और जेआरएफ जितनी जल्दी योग में मिल रहा है, इतनी जल्दी मुझे नहीं लगता किसी दूसरे फील्ड में मिलता होगा। और रिसर्च के लिए सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं, स्टेट यूनिवर्सिटीज हैं, हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं, कॉलेजेस हैं, जहां पर आपको बहुत स्कोप मिलेगा इसका। और योग तो एजुकेशन में, एजुकेशन का एक सब्जेक्ट है, हम उसको प्रैक्टिकली भी वहां करते हैं और पढ़ाते भी हैं। तो अधिकतर एजुकेशन के टीचर्स हमारे पास आते हैं कि सर हमारे प्रैक्टिकल क्लासेस चल रही है, आप हमारी हेल्प करेंगे? उन्होंने कहा हमारा काम ही है, बिल्कुल करेंगे। और एक बात आती है, योगा एज एकेडमिक्स। एकेडमिक्स में क्या है, अभी जैसे एनईपी 2020 की चर्चा हुई, आप एनईपी को अगर पढ़िए, और मैं आप स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करूंगा, टीचर्स भी हैं, आपने भगवदगीता पढ़ी हो ना पढ़ी हो, लेकिन एनईपी 2020 जरूर पढ़िए, क्योंकि वो आपके लिए है। और बहुत बड़ा डॉक्यूमेंट नहीं है, आपने अगर पढ़ा होगा तो 120 पेजेस का डॉक्यूमेंट है, पढ़ेंगे तो 2 घंटे लगेंगे और पढ़ जाएंगे, आपके लिए उसमें बहुत कुछ है। क्या बात है उसमें, उसमें सबसे अच्छी बात क्या है कि हम अपनी लैंग्वेज में अपनी चीजों को पढ़ेंगे। अभी तक क्या था, हम पढ़ते थे न्यूट्रिशन बायोलॉजी, न्यूट्रिशन बायोलॉजी में क्या पढ़ाया जाता है, क्या न्यूट्रिशन आपको मिलेगा, लिखी किसने, जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी ने। जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी कहाँ है, यूके में, यूएसए में। यहाँ भी आप यूके यूएसए की लिखी हुई बुक इंडिया में पढ़ेंगे, और इंडिया में 6 सीजन होते हैं, यूके यूएसए में कितने सीजन होते हैं, 2। क्या ठंडी और क्या घोर ठंडी, ठंड होती है और फिर घोर ठंड होती है। और वहां की लिखी गई बुक इंडिया में पढ़ाई जाएंगी तो कैसे भाई इंडिया सर्वाइव कर पाएगा? इसीलिए कई बार हमारे डॉक्टर हमें ऐसी दवाइयां दे देते जो हमें सूट नहीं करती। आयुर्वेद हमारे लिए, योगा हमारे लिए, नेचुरोपैथी हमारे लिए, जो एलोपैथी है क्विक रिलीफ देती है, बहुत जल्दी रिलीफ मिलता है, लेकिन पूरा रिलीफ नहीं मिलता है। तो पूरा रिलीफ के लिए कहां जाना पड़ेगा, फिर योग में आना पड़ेगा। तो योग हमें अपॉर्चुनिटीज देता है कि हम एकेडमिक्स में उसको अच्छी तरीके से लाएं। एकेडमिक्स की जब बात आती है तो बात आती है, एकेडमिक्स में दोनों चीजें हैं, एक हम टीचिंग करते हैं, एक रिसर्च करते हैं। हमने अभी एक पेटेंट ग्रांट हुआ मुझे, और वो पेटेंट क्या है कि एक योग की क्रिया है, वात सार में वायु को पीने का काम करते हैं, लेकिन वायु को पिया नहीं जाता। उसको लिए एक हमारे स्टूडेंट है, उसने पीएचडी कंप्लीट किया मेरे अंडर में, उसने एक यंत्र बना दिया है कि उसकी सहायता से आप आसानी से उसको पेट के अंदर ला सकते हैं, और उसको हमने पेटेंट लिया है। तो पेटेंट, कॉपीराइट्स, ऐसी बहुत सारी चीजें हमारे पास है। अभी आप लोगों को पता होगा हमारे यहाँ टीकेडीएल है, ट्रेडिशनल नॉलेज डिजिटल लाइब्रेरी। अभी तक क्या था, किसी ने योग के कोई आसन को उठा लिया, हमारा आसन है, किसी ने नीम को उठा लिया, किसी ने हल्दी को उठा लिया, हम पेटेंट करा दिया। अब टीकेडीएल के माध्यम से ऐसा नहीं हो पा रहा है, इसलिए एकेडमिक्स में हम जितना अच्छी तरीके से स्टूडेंट्स को फोकस करेंगे, तो इसी पातंजलि योग सूत्र में, इसी हट प्रदीपिका में, इसी ज्ञान संहिता में बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिनको हम पेटेंट के रूप में ला सकते हैं, जिससे न केवल प्रोजेक्ट प्रोडक्ट में कन्वर्ट होगा, और वो प्रोडक्ट इंटरप्रेन्योरशिप में जाएगा, इंटरप्रेन्योरशिप बिजनेस लाइन, और तब हम जाके 2047 में विश्व गुरु बन पाएंगे, इससे कम में काम नहीं होने वाला। तो ये जो चीज है कि एकेडमिक्स में और न्यू नॉलेज क्रिएशन, यूनिवर्सिटीज का प्राइम फोकस होना चाहिए न्यू नॉलेज क्रिएशन पर। कॉलेज उसको आगे पढ़ाएंगे, विद्यालय उसको पढ़ाएंगे, इंप्लीमेंट करेंगे, लेकिन अगर यूनिवर्सिटी उसको पढ़ाने लगी तो फिर मुश्किल होगा। न्यू नॉलेज क्रिएशन के लिए क्या है, आपको अपनी तरीके से सोचना होगा, कॉपी पेस्ट वाला कल्चर छोड़ना होगा। अभी थीसिस में क्यों आया कि हम प्लेगरिज्म चेक करेंगे, क्योंकि पता चला कि कोई अपना लिख ही नहीं रहा, थीसिस लिखने के लिए एजेंसियां काम कर रही हैं। तो ये कल्चर छोड़कर क्या करना होगा, क्लासरूम कल्चर अडॉप्ट करना होगा। और क्लासरूम कल्चर में आज तो ये फैसिलिटी है कि मैडम दुनेरिया भोपाल में बैठी है, हम उनसे कम्युनिकेट कर रहे हैं, अब उनका एक्सपर्टाइज हमें यहां मिल सकता है, तो हमें लेना चाहिए। हमें स्टूडेंट की अप्रोच वहां तक पहुंचानी चाहिए। कुछ चीजें हमारे लिमिटेशन है, हम योग का गाइड कर सकते हैं, एजुकेशन का गाइड नहीं कर सकते। परसों एक स्टूडेंट आ गया, वो एजुकेशन में पीएचडी करना चाह रहा। मैंने कहा भाई देखो, मुझे एजुकेशन की जानकारी नहीं है, मैं आपको ले चलता हूँ जो एजुकेशन के बारे में जानता है। अब मैं उसको गाइड करने लगता तो क्या मैं गाइड कर पाता? नहीं। एजुकेशन इतना उलझा हुआ है कि एजुकेशन वाले ही नहीं बता सकते कि ये टीचर यह सब्जेक्ट पढ़ा सकता है कि नहीं।
तो और हम युग में होते हुए एजुकेशन की अगर चर्चा करने लगे तो हमारे लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो एकेडमिक्स में, रिसर्च में और न्यू नॉलेज क्रिएशन में इसका बहुत बड़ा रोल है, किसका, योग का। और जैसा अभी जगवंती देसवाल मैडम ने कहा, दुनेरिया मैडम ने कहा, थोड़ा थोड़ा कंसंट्रेशन करने मात्र से, बहुत ज्यादा योग में हम समाधि तक पहुंचेंगे तब काम होगा ना। मैडम ने एक बहुत अच्छी बात कही, एक है साधे सब सदे, और यही बात पातंजलि योग सूत्र में लिखी है कि एक तत्व की साधना कीजिए, आपको बहुत कुछ करना है नहीं, उसमें बहुत सारी चीजें लिखी हैं, आप पढ़ते जाओगे तो आपको ये लगेगा इससे अच्छा, इससे अच्छा, इससे अच्छा, ये सबसे अच्छा मैं करूं क्या। तो आप जो आपको सुइटेबल लगे, आप आसन करना चाहते तो आसन को सिलेक्ट करिए, सत्कर्म करना चाहते तो उसे सिलेक्ट करिए, ध्यान करना चाहते तो उसे सिलेक्ट करिए, पर करिए, योग करने की चीज है सुनने की। जब करेंगे तो आपको अनुभव होगा, और अनुभव होगा तो वो अनुभव कुछ दिनों बाद कॉपी पर आएगा, पेपर के रूप में आएगा, बुक्स के रूप में आएगा, पेटेंट के रूप में आएगा, कॉपीराइट्स के रूप में आएगा, और वही न्यू नॉलेज क्रिएशन में आपकी मदद करेगा। तो बहुत ज्यादा बातें न करके, क्योंकि हमारे से पहले लोगों ने बहुत सारा समय लिया है, मैं समझता हूँ इतना अच्छी इनफ है। और मैं एक बार पुनः यूनिवर्सिटी को, उसके ऑर्गेनाइजर को थैंक यू कहता हूँ जिन्होंने मुझे ये मौका दिया, बुलाया। थैंक यू। I now request Dr. Arpit Kumar De, Head Department of Yoga Philosophy, Morarji Desai National Institute of Yoga, Ministry of Ayush, Government of India, to deliver the plenary lecture. Dr. Arpit Kumar Dubey is a PhD in Sanskrit from University of Delhi, and currently he is working as an Assistant Professor of Sanskrit at Morarji Desai National Institute of Yoga, New Delhi. His areas of interest and specialization are Sanskrit language, yoga philosophy and practices, Indian philosophy and Indian positive psychology. He has co-authored Pratasmaran 2020. As an eminent scholar, he has presented papers at numerous seminars and conferences, and also published a number of research papers in journals and book chapters. Dr. Dubey has delivered scholarly lectures in a number of universities and institutions across India. Also, he serves as a member of many boards of studies. We welcome you, sir. Namaskar, sabhi ko awaaz aa rahi hai? Yes, sir. Sabse pehle to is mahaniya vishwavidyalaya ka bahut bahut dhanyawad ki aapne योग के शोध की जो दृष्टि है उसको लेकर के ये दो दिवसीय जो कार्यशाला का आयोजन किया है। दूसरा धन्यवाद कि आपने मुझे याद किया, मुझे भी आमंत्रित किया, और मेरा अवसर है, पहली बार में इस भूमि पे आने का मुझे सौभाग्य प्राप्त हुआ। कल से चर्चा चल रही, मुझे लग रहा है कि बहुत सारी बातें बहुत विस्तार में हुई होंगी, लेकिन जो बात मुझे रखना है, अभी मेरे परम मित्र डॉक्टर पाल जी ने बहुत अच्छी बातें बताई, आदरणीय दुनेरिया मैडम जी ने बहुत अच्छी बातें बताई योग दर्शन के बारे में, आदरणीय पाल जी का था कि कैसे योग में हम कैरियर की जो संभावनाएं हैं उसको साकार करें। मैं मूलतः फिलॉसफी का स्टूडेंट हूं, तो बहुत ज्यादा तो मैं थेरेपेटिक एस्पेक्ट इन सबको नहीं जानता हूं। मेरा जो टॉपिक था, जो मुझे लगता है सबसे डिस्कस हुआ था, वो था कि एंशियंट द फंडामेंटल्स ऑफ योगा एंड एंशियंट योगिक टेक्स्ट रिसर्च ट्रेंड्स इन रिसर्च। तो अगर पीपीटी चल जाए तो बहुत अच्छा, नहीं चले तो हाँ, तो मैंने आपको व्हाट्सएप पर भेजा है, संभव हो तो चला दो। ठीक है जी, वैसे ही बात करो। फंडामेंटल्स ऑफ योगा एंड एंशियंट योगिक एंड एंशियंट योगिक टेक्स्ट, एंशियंट योगिक टेक्स्ट next time.
जो सबसे पहले जो आगे इसकी बातें मुझे लगा स्लाइड से बहुत समय लगेगा, तो इसको मैं समराइज करने का प्रयास करता हूँ अपने शब्दों में। इस पूरे स्लाइड के माध्यम से मैं तीन चीजें कहना चाहता हूँ। पहला तो योग का सही स्वरूप क्या है, चाहे उसके एटमोलॉजी को लेकर के हो। दूसरा, योग की कितनी विधाएं हैं प्रामाणिक। और तीसरा, योग की स्कूल से क्या है। चौथा, मोस्ट इंपॉर्टेंट, कि आज के समय में किस प्रकार से रिसर्च करने की आवश्यकता है। ये देखिए, प्रेयर है, बहुत फेमस प्रेयर है, जैसे सर्वे भूमतु सुखिना की तरह है। दुर्जनः सज्जनो भूया, सज्जनः शान्तिमाप्नुयात्, शान्तो मुच्येत् बन्धेभ्यो, मुक्तः चान्यान् विमोचयेत्। पूरा योग इस प्रार्थना के अंदर समाया हुआ है। तो सबसे पहली लाइन क्या है, दुर्जनः सज्जनः भूया। अब यहीं से मैं अपनी बात को अगर आरंभ करूं, तो योग का जो मूल है वो मूल है व्यक्ति को मोक्ष तक ले जाने। लेकिन आज ये वर्ड इतना टेक्निकल, हम कोई भी मोक्ष नहीं पाना चाहते, क्योंकि जो ट्रेडिशनल अप्रोच है मोक्ष की वो है कि मृत्यु के बाद प्राप्त होगा, तो जो डेथ के बाद मिले उसके लिए क्या एफर्ट करना। तो ठीक है, फिर हमने मोक्ष को हटा करके, समाधि को हटा करके, हमने कहा कि हम हेल्थ की बात करेंगे। और हेल्थ को करने के लिए बस इतनी सी चीज चाहिए, दुर्जन व्यक्ति सज्जन बन जाए। अब दुर्जन वर्ड बहुत पॉजिटिव नहीं हमारे यहाँ। दुर्जन का मतलब पर्सन हु स्कोर एंड कंटेक्ट आर नॉट एक्सेप्टेड बाय द सोसाइटी नाउ। लेकिन अपने स्वास्थ्य की दृष्टि से देखें तो दुर्जन कौन है, तो भगवत गीता बहुत अच्छे से उसको बताती है कि जिसका भोजन, आहार, निद्रा, व्यायाम, चेष्टा और कर्म जिसके अयुक्त है वो दुर्जन, और जिसके युक्त है वो सज्जन। युक्त आहार विहारस्य, युक्त चेष्टस्य कर्मसु, युक्त स्वप्नावबोधस्य योगो भवति दुःखः। तो जब हम शास्त्र में देखते हैं, टेक्निकली देखते हैं, तो दुर्जन और सज्जन कौन है, तो आज के कॉन्टेक्स्ट में जिसके कंडक्ट गलत हो तो बहुत एडवांस लेवल का दुर्जन। हम सब दुर्जन है अगर हमारा आहार अयुक्त है, इम्बैलेंस डाइट है, हमारी निद्रा अयुक्त है, इम्बैलेंस स्लीप पैटर्न, फिर व्यायाम अगर हमारा अयुक्त है जिसको विहार कहा गया, तो हम दुर्जन। उसके बाद चौथे नंबर पर अगर हमारी चेष्टा, हमारी जो थिंकिंग प्रोसेस, हमारे जो थॉट्स हैं, जो बिलीफ्स हैं, जो मेमोरीज हैं, जो इमोशंस हैं, जो इमेजिनेशन हैं, अगर ये अयुक्त है, इम्बैलेंस है, निगेटिव है, तो हम दुर्जन। और कर्म अगर हमारे अयुक्त है, कर्म का मतलब जो भी हमारी ड्यूटीज और रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, अगर हम उसके प्रति अवेयर नहीं है, डेडिकेटेड नहीं है, डिवोटेड नहीं है, तो हम दुर्जन। अब सारा का सारा योग क्या कहता है कि दुर्जन व्यक्ति को सज्जन हो जाना चाहिए। कितना आसान है, योग शब्द जिस धातु से बना है उसी धातु से युक्त शब्द भी बना, युज धातु से योग शब्द बना है, तो युक्त और अयुक्त दोनों उसी से बना। तो कहते हैं कि सबसे पहले व्यक्ति का आहार क्या हो, युक्त हो जाए। अब आहार को हम अगर ऑर्डिनरी लैंग्वेज में कहें तो डाइट कहते हैं, और फिलोसफिकली कहें तो व्हाट एवर वी इंटेक दैट इज आहार। जिसको भी हम ग्रहण करते हैं सब कुछ आहार है। तो अगर हम अपने इनपुट को सही कर लें, उसको युक्त कर लें, उसको बैलेंस कर लें, उसको मॉडराइज कर लें, उसको आइडियलाइज कर लें, तो हम सज्जन होने की तरफ चल देते हैं। अब उसकी जो एक विधि है योग में, बहुत विस्तार से कही, उस पर नहीं जाऊंगा। दूसरा, अभी बहुत बेसिक चीज है, साइंस भी कहता है कि गुड इनपुट गुड आउटपुट, जैसा आप इनपुट देंगे वैसा ही आउटपुट आपको मिलेगा, सारी टेक्नोलॉजी इसी पर डिपेंड है। तो कहते हैं कि सबसे पहले मनुष्य का जो मूल है वो उसका मन है, और मन का जो मूल है इंद्रियां हैं, और इंद्रियों से जो डाटा लेते हैं वो सारा का सारा डाटा आहार, कभी हम आंख से देख रहे हैं, कान से देख रहे हैं। अब वो डाटा अगर हम अपने उत्थान के लिए ले रहे हैं, डाटा इज फॉर द सेल्फ अपग्रेडेशन, तो हम सज्जन की कैटेगरी में। और अगर वो डाटा लेकर के कोई एक विचार, कोई एक वचन, कोई एक व्यवहार जिससे हमारा पतन हो रहा है, तो हम दुर्जन की कैटेगरी। इसको भी जब साइकोलॉजी में जाते हैं तो साइकोलॉजी कहती है कि सारी चीजें दो लेवल पे होती है, एक कॉन्शियस लेवल पे, सबकॉन्शियस लेवल पे, जिसको हम एक्टिव और पैसिव लर्निंग कहते हैं। तो एक्टिवली हम बहुत सारी चीजें लर्न कर रहे हैं, बहुत सारी चीजें हम पैसिवली लर्न कर रहे हैं। तो इन दोनों में समानता या इन दोनों में भिन्नता जो है वही दुर्जन और सज्जन की बनी। तो सबसे पहले योग जो कहता है हमें कि आत्म जागरण, किसके प्रति जो भी हम ग्रहण कर, फिर उसके बाद अब आजकल हम इसको लेकर के, और मुझे लगता है कि अगर विश्व में योग इतना धूम मचा रहा है, इससे मल्टीप्लाई बाय 100 धूम मचा सकता है, जिसको हम कहते हैं लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर्स को क्योर करने में योग की बड़ी भूमिका। क्यों बड़ी भूमिका है, क्यों कहता है कि योग यही जीवन के पांच आधार कहता है, आहार, निद्रा, व्यायाम, विचार और कर्म। ये पांच को ही हम लाइफ स्टाइल कहते हैं। अगर हम इन पांच में वर्क करते हैं, जिसमें कुछ भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करने की आवश्यकता है, थोड़ी सी सजगता, थोड़ा सा सकारात्मकता, थोड़ा सा संकल्प, जैसे ये पांच चीजें हमारी प्रबंधित हो जाती है, हम
हमारी लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर्स नहीं होते, हमारा जो जीवन है हेल्थ है वो होलिस्टिक हेल्थ में कन्वर्ट हो जाता है। लेकिन हम यहाँ इसलिए नहीं आए कि हम सर्वाइव करके चले जाएं 100 साल 150 साल, कुछ कंट्रीब्यूट करने के लिए आए। वो विवेकानंद जैसा व्यक्ति थे, 32 साल की उम्र में भी इतना कंट्रीब्यूट कर देता है कि आज भी हम लोग अभी उनको पढ़ने समझने की संपूर्ण और सर्वांगीण रूप से कोई भी क्षमता नहीं रखते। महर्षि पतंजलि जैसे व्यक्तियों की तो हमें आयु और उनका कोई ज्ञान नहीं। शंकराचार्य के बारे में जिनका हिस्टोरिकल एविडेंस अवेलेबल, सब लोगों ने 30-32 साल में इतनी क्रांति कर दी कि पूरे ब्रह्मांड में उन्होंने परिवर्तन कर दिया। जो अवेलेबल डाटा है तो भारत का है, लेकिन देखिए तो सब जगह इन बातें पहुंच गई। तो दुर्जना सज्जना भूया मतलब अ पर्सन हु इज एबल टू कंट्रोल द 5 पिलर्स ऑफ द लाइफ दैट बिकम द सज्जना। इफ ऑल दीस 5 सेक्टर्स आर अनकंट्रोल्ड देन दैट पर्सन इज द दुर्जन। पहली रिक्वायरमेंट योग की। और मुझे लगता है अगर इतनी सी बात हम समझ जाए तो हम अपने व्यक्तिगत जीवन में सार्वजनिक जीवन में एक तरह से क्रांति ला सकते हैं। इतनी सी बात योग सबको बार बार समझाना चाह रहा, कोई समझना नहीं चाह रहा। प्रॉब्लम ये कि हमें लगता है हम जैसे चाहे वैसे सोएं, जैसे चाहे वैसे खाएं, जैसे चाहे वैसे घूमें, जैसे चाहे वैसे विचार रखें और फिर कुछ आसन प्राणायाम कर ले, कुछ मिरेकल हो जाए, हमारे अंदर स्वास्थ्य आ जाए, सुंदरता आ जाए, सकारात्मकता आ जाए, कभी नहीं आएगी। और आने वाले टाइम में मुझे लगता है एक्सपेरिमेंटल या एम्पिरिकल रिसर्च में जो सबसे बड़ी क्राइसिस आने वाली वो यही आने वाली। हम एक प्रोटोकॉल बना लेते हैं, इंटरवेंशन बना लेते हैं, प्रीपोज डाटा ले लिया, एनालाइज कर लिया कि साहब अगर आप 5 मिनट ओंकार करते तो आपका एंजाइटी ठीक रहेगा, आपका डिप्रेशन ठीक रहेगा। लेकिन योग के मूल सिद्धांत के विपरीत जा रहे हैं। योग कहता है कि 5 तत्वों को जब तक आप बैलेंस नहीं करते तब तक अभी हो सकता है कि कई बार हम जब कोई भी नया अभ्यास करते हैं तो उसका इफेक्ट बॉडी पे दिखता है। जिस तरह से रिसर्च कंडक्ट हो रही है उसमें साइंटिफिकली मेटानालिसिस में भी अभी डाटा आ गया कि बहुत सारे डिजीज में योग इफेक्टिव है। हम तो बात करते हैं कि डिजीज गोइंग। अभी डॉक्टर पाल जी बात कर रहे थे कि शिक्षा को लेकर के जो हमारी राष्ट्रीय शिक्षा पद्धति यानी P2020 है, उसमें आप लोगों को बताना चाहूंगा कि अभी भी भारत सरकार में योग के पाठ्यक्रम का निर्माण हो रहा और उसकी एक कमेटी मैं भी हूँ। तो वहां जिस तरह का पाठ्यक्रम बनाया जा रहा है बड़ा रोचक है। हम बात करते हैं पोटेंशियल ऑफ योग के, मतलब ये नहीं कि योग आपको डिजीज फ्री कर देगा, आपको हेल्थ दे देगा। अब हमारा पर्पस है कि कैसे हम उस सुपर कॉन्शियस तक पहुंचे। अगर आप में से कुछ लोग साइंस से जुड़े होंगे तो आप जानते होंगे अभी 5 से 10 साल के बीच में क्रिस्पर थ्योरी बहुत पॉपुलर हुई, जिसको हम कहते हैं जेनेटिक स्टडी से रिलेटेड है। अब क्रिस्पर थ्योरी और हमारे यहाँ एक उपनिषद है उसका नाम है श्वेता सूत्र उपनिषद, दोनों में एक ही बात है। श्वेता सूत्र उपनिषद का एक बहुत पॉपुलर वाक्य है, न तस्य रोगो न जरा न मृत्यु प्राप्तस्य योगात्मिमयम् शरीरम्। अर्थात जो व्यक्ति योग का अभ्यास करता है उसको ना तो जरा होती है, जरा का मतलब एजिंग प्रोसेस नहीं होती, रोग नहीं होता, डिजीज नहीं होती, ठीक है मान गए, कहता उसकी मृत्यु नहीं होती। अब ये बात जो होती है वो हमें समझ में नहीं आती और हमें लगता है कि उपनिषद के ऋषि ने कहा होगा तो कह दिया होगा, शायद आज कंटेम्प्रेरी टाइम पे नहीं होगी। मैं बार बार यही कहता हूं कि ऋषि जब भी कोई बात कहता तो ये नहीं सोच के चलो आज कुछ तूफानी करते हो नया वाक्य कहते हैं, उनका मूल पर्पस रहता उस गहन अध्ययन को वाणी के द्वारा व्यक्त करना। अब क्रिस्पर थ्योरी के द्वारा ये प्रूफ हो गया कि जीन के अगर हम उसके जो स्ट्रक्चर है वहां पर जाकर के अगर हम ये आइडेंटिफाई कर पाए कि एजिंग प्रोसेस के लिए कौन सा उसमें से तत्व जिम्मेदार है, हम उसको करेक्ट कर सकते हैं। कौन सा हमारी डिजीज के लिए रिस्पॉन्सिबल, हम उसको करेक्ट कर दें। और कौन सा डेथ के लिए रिस्पॉन्सिबल, क्योंकि एजिंग एंड डेथ मतलब डिजीज और एजिंग से मिलकर के हमारी डेथ होती है। अदरवाइज आज भी ह्यूमन बॉडी के एग्जैक्ट एज क्या है फिजियोलॉजिस्ट अभी भी रिसर्च करें, 60 साल औसत आयु हमने मान के रखी है देश में, 60 से 70, 100 साल मान लें हम, जैसे हम लोग कहते हैं सरदा खत्म जीवन, कहते हैं 1000 साल भी अगर आप माने तो कम है, शरीर की कोई भी सीमा नहीं है। ये तो डिपेंड करता है कि हम जैसे आप नई कार खरीद के लाते हैं उसके मैनुअल के अकॉर्डिंग चलाइए तो 10 साल की गारंटी, वो कहते हैं कि साहब ये 25 किलोमीटर 1 लीटर में दे दे और अपने हिसाब से चलाइए तो 5 किलोमीटर नहीं चले। तो अब जो विज्ञान जिस तरह से रिसर्च कर रहा हो, चाहे क्वांटम फिजिक्स का हो, चाहे मॉडर्न मेडिकल साइंस का हो और चाहे हमारे उपनिषद के ऋषि हो, वो सब लोग आकर के एक ही जगह पर रुक रहे हैं कि अगर व्यक्ति अपने जीवन के मूलभूत आधार को नियंत्रित करता तो एक ऐसी अवस्था प्राप्त हो जाएगा ना जहां जरा है ना मृत्यु है ना रोग है। पहले ये बात सुपरफिशियल लगती थी लेकिन अब रिसर्च के द्वारा ये प्रूव हो गई कि ये बातें सुपरफिशियल नहीं। मैं अपनी बात को कंक्लूड करने से पहले आप लोगों को जरूर ये कहूंगा कि जब भी हम योग का प्रचार प्रसार करें योग के मूल सिद्धांत से ना भटके। आप कितने आसन कर लीजिए, कितने प्राणायाम कर लीजिए, मैडम ने बहुत अच्छे से बात कही कि आप कहीं पे भी जाकर कुछ कर ले, आपको योग के मूल सिद्धांतों का पालन करना पड़ेगा। योग मिरेकल के लिए नहीं, योग मिरेकल से भी बहुत आगे के लिए, लेकिन कब अदरवाइज एक द्वंद्व का समय आएगा
एक ऐसा समय आएगा जब व्यक्ति योग के अभ्यास करके निरंतर बीमार होंगे। क्यों? क्योंकि लाइफ स्टाइल को हमने ठीक नहीं करना, हमें जीवन के जो मूलभूत आयाम है उनको ठीक नहीं करना। बस हमें क्या करना, कुछ प्राणायाम पैकेज दे दीजिए, सुबह जैसे हम जिम जा रहे वैसे योग कर ले। एक चीज, दूसरी चीज, जब इसमें चलते हैं तो हमारे यहाँ जो एक बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट आता है कि योग कितने ब्रांचेस में, जब हम योग की बात करते हैं तो ये लगता है कि कुछ आसन होंगे, कुछ प्राणायाम होंगे, कुछ ध्यान होंगे। नहीं, योग के तीन रूप हैं। यहाँ सारे लोग रिसर्चर बैठे हैं, मैं चाहूंगा कि जब भी रिसर्च की बात करें कम से कम थ्री एस्पेक्ट्स ऑफ योग हमें जानना चाहिए। फर्स्ट इज अ योग शास्त्र, जिसको हम कहते हैं योगा इज अ फिलॉसफी। सेकेंड नंबर पे अगर हम आए तो योग क्या है, तो योग साधना है, योगा इज अ प्रैक्टिस, जिसको आज हम हठ योग इत्यादि जानते हैं। और थर्ड जो मोस्ट रिसेंट मुझे लगता है कि स्ट्रीम ऑफ योगा है, योगा इज अ समाधान, जिसको हम योगा थेरेपी इंग्लिश में कहते हैं। जब तक व्यक्ति को शास्त्र की समझ नहीं है, उसके पास साधना नहीं है, वो समाधान नहीं कर सकता। ये मॉडर्न मेडिकल साइंस की तरह नहीं है कि मैं दूसरे को कहूं कि आप समोसा मत खाइए, आप तेल वाली चीजें मत खाइए और मैं उसको खुद खाऊं। क्योंकि आयुर्वेद और योग ये दो पद्धतियां ऐसी हैं कि अगर आप साधना किए बिना किसी का समाधान कर रहे, किसी को थेरेपी दे रहे, किसी को उपचार दे रहे, वो इफेक्टिव नहीं होगा। और साधना का मतलब ये नहीं कहीं गुफाओं में चले गए, हिमालय में जाकर के सर के बल करें। साधना का मतलब फिर वही कहता हूं, जीवन के पांच मूलभूत आयामों पर आपका नियंत्रण हो, उसको आप सुव्यवस्थित कर। साधना बड़ी सरल है हमारे योग में, लेकिन साधना शब्द सुनते हमें क्षमा करेंगे मैडम भी जुड़ी है, मैडम का तो नाम ही साधना तो दे दिया। लेकिन मैडम मैं उसी शब्द की व्याख्या कर रहा हूँ कि हमारे यहाँ साधना शब्द आपके व्यक्तित्व तो बहुत व्यापक है, उतना व्यापक। एक बार मैं भोपाल गया था, मैडम ने लेक्चर के लिए आमंत्रित किया, तब भी मैंने ये बात की जी। तो मैडम, तो योग की साधना के बिना आप कभी भी समाधान की तरफ नहीं जा सकते। योगा थेरेपी बहुत इफेक्टिव, देखिए पहले के टाइम में अभी भी हम लोग पूछ लेते हैं ना, लोग झाड़ फूक कर देते हैं और लोग ठीक हो जाते हैं। अब साइंस इसको नहीं मानती। अभी मैडम ने जो अहिंसा वाली बात कही थी, अहिंसा प्रतिष्ठाया तत्सन्निधौ वैरत्यागः, वो क्या थी? वो कुछ नहीं, वो साधना का फल। अगर आप साधना कर रहे हैं, आपको वैसा एटमॉस्फेयर क्रिएट कर रहा है, और वैसा एटमॉस्फेयर क्रिएट होने से क्या हो रहा है, वो जितनी भी चीजें होना वो स्वाभाविक हो जाए। तो पहली चीज ये कि योग के तीनों रूपों का अध्ययन करना, उसकी गहन, जब तक आप शास्त्र नहीं पढ़ेंगे तो साधना नहीं आएगी, साधना नहीं आएगी तो समाधान नहीं आएगा, पहली। दूसरी चीज आते हैं कि जब हम योग की बात करते हैं, तो मैं देख रहा था शायद प्रोफेसर जैन जी का एक अच्छा आर्टिकल है, कीनोट एड्रेस इसमें था, और उन्होंने योग शब्द को बड़े व्यापक रूप से इसमें लिखा। हम सामान्य तौर पर योग को पांच स्कूल में डिवाइड करते हैं। पहला जो हमारा स्कूल है वो है सांख्य योग का, जिसके मतलब जिसके शिखर पे बैठे हैं हम, हिरण्यगर्भ कहते हैं, महर्षि कपिल कहते हैं, और बाद में महर्षि पतंजलि कहते हैं। ये परंपरा जिसको अष्टांग योग या महर्षि पतंजलि की पूर्व परंपरा, समाधि योग, अभ्यास योग, क्रिया योग, ये सब हमारी आ जाती है सांख्य योग के अंदर। ये स्कूल आज उतना पॉपुलर नहीं है, ये बिल्कुल जानने की आवश्यकता है कि आज जब हम योग की यहाँ चर्चा करें या विश्व में जो योग की चर्चा हो रही है, सांख्य योग के कारण नहीं हो रही। तो दूसरा योग है, उसका नाम है वेदांत योग। अब वेदांत योग क्या है, तो वेदांत योग में जो स्वामी विवेकानंद जी का पूरा जीवन था, वेदांत योग का प्रचार प्रसार था। ज्ञान योग, कर्म योग, भक्ति योग, ये वेदांत योग, ये सांख्य योग से इसका साक्षात संबंध नहीं, बाकी तो सभी शास्त्र एक दूसरे से जुड़ी जाते हैं। ये भी उतना पॉपुलर नहीं हुआ। तीसरे नंबर का योग ज्यादा पॉपुलर है, जिसको हम ट्रेडिशनली कहते हैं तंत्र योग। अब तंत्र योग के अंदर ही हठ योग, मंत्र योग, लय योग इत्यादि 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 आ गए। अभी जो हम 21 जून हर साल मना रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में, तो उसमें हम जितने अभ्यास करते हो सारे हठ योग के अभ्यास है। कुछ आसन है, कुछ प्राणायाम है, कुछ सूक्ष्म क्रियाएं हैं, कुछ ध्यान इत्यादि। ये आज के समय में अगर योग का कोई भी स्कूल सबसे ज्यादा पॉपुलर हो, स्पेशली वेस्टर्न कंट्रीज में हो, अमेरिका हो, यूरोप हो, इन सब में हठ योग की ज्यादा हो। हठ योग में जो बिगनिंग होती है, कभी षटकर्मा से, कभी आसन से, कभी प्राणायाम से, और उनका इंस्टेंट इफेक्ट तो हमारे ऊपर पड़ता है, इसमें कहीं कोई डाउट नहीं। इसके अलावा दो और स्कूल है, एक तो हम कहते हैं बौद्ध, जिसका बहुत पॉपुलर एक प्रैक्टिस है विपस्सना, अगर आप सबने सुना होगा, और इसी तरह से जैन योग भी है, जिसका पॉपुलर प्रैक्टिस है प्रेक्षा ध्यान। तो ये योग के पांच स्कूल हैं। तो जब मैं अपने रिसर्चर से बात करता हूँ, जो रिसर्च कर रहे हैं, मैं पूछता हूँ कि सबसे पहले आपको योग शास्त्र की समझ है कि नहीं है, द बेसिक ऑफ द योगा। सेकंड, आपने योग साधना की है या नहीं की है। मेरे साथ बहुत सारे बच्चे डिसर्टेशन कर रहे हैं, वो इंपेरिकल रिसर्च करने में इंटरेस्टेड रहते हैं, वो अपना एक प्रोटोकॉल बना के लाते हैं कि सर हम 20 मिनट का प्रोटोकॉल लाए, हम या तो किसी पेशेंट पे करेंगे, या हेल्दी इंडिविजुअल पे करेंगे, या एडल्ट पे करेंगे, या कॉलेज स्टूडेंट।
मैं उनसे पूछता हूँ, आपने इसकी इसका अभ्यास किया जो आप प्रोटोकॉल करके लाए, जितना समय जितनी आवृत्ति जितने बार आप इसलिए करके आए हो कि नहीं आए? वो कहते नहीं। मैं कहता हूँ पहले एक हफ्ता आप खुद करें, और आप जो अपनी हाइपोथेसिस को नल हाइपोथेसिस लिख रहे हैं या कुछ भी कोरिलेटेड हाइपोथेसिस, वो आप अनुभव करिए कि हो सकता है कि नहीं हो सकता, क्योंकि सब्जेक्टिविटी से हम ऑब्जेक्टिविटी की तरफ जाए, फिर बच्चा अनुभव करता उसके आधार पर आता है। तो मुझे लगता है कि जब हम इस प्रकार से रिसर्च का काम करते हैं तो साधना के बल पर हम पूरे के पूरे योग के रिसर्च को ही सिनारियों को चेंज कर देते हैं। कई बार वो सिग्निफिकेंट चेंज की कैटेगरी में आता है साइंटिफिक स्टैटिकली, कई बार वो नहीं आता, लेकिन उसका प्रभाव तो डिपेंड करता है कि सैंपल साइज अपने कितना लिया, उसका एनालिसिस क्या किया, एक अलग तरह के। सबसे लास्ट में मैं कहता हूं, आज सबसे बड़ी जो जरूरत है रिसर्चर के लेवल पे, अगर आप पीएचडी कर रहे हैं, तो योगा टेक्स्ट को पढ़ने की, उसको समझने की और उसको कंटेम्पररी लैंग्वेज में कन्वर्ट करने की। अभी भी हमारे शास्त्र में क्या, जैसे हम कहते थे जरा, या हमने कहा कि भी जरा शब्द के लिए जैसे हम कहते एजिंग प्रोसेस, ठीक है उसका एक अंग्रेजी अनुवाद हो गया, लेकिन और भी जो बिल्कुल कंटेम्पररी मेडिकल साइंस में टर्मिनोलॉजी है उसके अकॉर्डिंग हमें उसको पढ़ना है, समझना और वैसे अनुवाद करना जिससे आम लोगों की भाषा में वो समझ में आए, अदरवाइज शास्त्र अपने आप में कठिन। तो रिसर्च की सबसे पहली जरूरत क्या है कि जो भी हमारे टेक्स्ट ओरिजिनल उनको पढ़ें, उनकी अपनी अंडरस्टैंडिंग डेवलप करें और उसको मॉडर्न टर्मिनोलॉजी में हम कन्वर्ट करके प्रेजेंट करें, और अगर इतना कर पा रहे हैं हम तो ये बहुत बड़ा योगदान हमारा योग रिसर्च। बातें बहुत सी कहनी लेकिन समय की मर्यादा, मंच की मर्यादा को ध्यान में रखते हुए मुझे लगता है यही विश्राम। सर एक जैसे आपने जब कन्वर्ट करने के लिए बोला है मॉडर्न टर्मिनोलॉजी में अपने योग शास्त्र को, तो यहाँ पर इम्पोर्टेंट है क्योंकि सब अपनी अपनी बुद्धि के अनुसार या योग उनके अनुसार आगे उसको व्याख्या करेंगे, लेकिन योगियों ने कब उसकी व्याख्या की, समाधि अवस्था में, विवेक अवस्था में। तो यहाँ पर ये इम्पोर्टेंट है, पहले साधना करना है जैसे सर ने बोला, उसके बाद एक्सप्लेन करना है। धन्यवाद। So now I would request all the registered participants, faculty members and staff members to kindly proceed for a high tea at the back area of the canteen. Then we'll have the question answer round. देखो सब लोगों की प्रैक्टिस नहीं होती कि हाथ के हाथ लिखते चलना, यानी कमी लोग होते हैं जिनको हाथ के हाथ लिखते चलते हैं, तो मेरे ख्याल से जहन में बहुत से लोगों के क्वेश्चंस होंगे, अगर है तो अगर अभी कर लें तो ज्यादा अच्छा है, नहीं तो चाय के साथ ही इधर उधर हो जाए या उस टाइम पे, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं। जी अच्छा किया आपने, and I would also request other dignitaries as well if they would like to add on to this question. The question is कि देश काल परिस्थिति के हिसाब से history में जितने भी ऋषि मुनि हुए उन्होंने अलग अलग समय में अलग अलग योग की परिभाषाएं दी, साधनाएं दी, और जो पुराने प्रचलन में परंपराएं चलती आ रही थी उनको मॉडिफिकेशन किया उनका, जैसे यम नियम भी पहले हठयोग के ग्रंथों में अलग अलग थे मगर शिव महर्षि पतंजलि ने उनको 5 में रिड्यूस डाउन किया फॉर सोशल एंड पर्सनल डिसिप्लिन। आज की करंट सिनेरियो को अगर हम कंसीडर करें, पहले के टाइम में फोन्स नहीं थे, जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड्स नहीं थे, ऐसी गवर्नमेंट्स नहीं थी जो आजकल के इस कल्चर को, एजुकेशन को, फूड्स को, सोशल मीडिया को इतने स्ट्रांगली कंट्रोल करती है, विच इज ऑल्सो क्रिएटिंग अनदर वर्चुअल रियालिटी फॉर अ ह्यूमन माइंड जो ऑलरेडी इस माया में फंसा हुआ है। सो इज देयर अ नीड फॉर अ मॉडर्न फिलोसफी जो कि आज के रिसर्चर्स को निकालनी चाहिए, बिकॉज एंड इज द ओल्ड फिलोसफी इज दैट मच एप्लीकेबल इन करंट टूडेज टाइम, कंसिडरिंग जैसे अभी डॉक्टर अरविंद दुबे जी कह रहे थे कि 5 फैक्टर्स को कंट्रोल करना है, चार आहार, निद्रा, एक्सरसाइज, विचार एंड थॉट्स, विच आर मोस्टली इंटरनल, बट देर आर एक्सटर्नल फैक्टर्स लाइक दिस फोन, विच यस्टरडे डॉक्टर जैन वाज सेइंग कि अगर उपवास करना तो इस फोन का उपवास करो। सो how much is it actually possible and is there a need for a modern philosophy? Actually, we may know your name, please. Pulkit sir. Yes. And your question is directly to Sadhana. To yes. Sadhana madam? Yes, it's open to all. It's open to all. Okay. First Sadhana madam. The priority is Sadhana madam, right? Yeah, because she was during her
During her lecture, she was saying like this. Okay, fine. Sadhana ma'am, आप कुछ कहना चाहती हैं इनके आंसर पे? मैं एक्चुअली इनका क्वेश्चन ब्रीफ फिर से सुनना चाहूंगी क्योंकि बीच में आवाज बीच ब्रेक हो गई थी। मैं इसको थोड़ा सा समराइज कर दूं इनके क्वेश्चन को, क्योंकि अगर ये खुद बोलेंगे तो फिर इतना ही लंबा बोलेंगे। और बीच में एक्चुअली बीच बीच में आवाज थोड़ा नेटवर्क पहुंच होगा तो आवाज भी बीच में दम हो रही जी प्लीज। ये सिंपली इतनी सी बात पूछना चाह रहे हैं कि योग की पुरानी फिलोसफी आज की डेट में काम करेगी या हमको कोई एक नई फिलॉसफी चाहिए है? देखिए, हम नवीनता की ओर तो बढ़ रहे हैं लेकिन हम अपनी पुरानी फिलॉसफी को नहीं छोड़ सकते। पुरानी फिलॉसफी के आधार पर हम नवीनता की ओर जा सकते हैं लेकिन बेस हमको वही लेना पड़ेगा। जैसे उदाहरण के तौर पर यम है अहिंसा, उदाहरण के रूप की हिंसा नहीं करना है। अब वो बहुत स्ट्रॉन्ग, जैसे भाई जैनिज्म में यदि चले जाए तो अहिंसा पर वो धर्म, और यदि अब हम कहें वर्तमान का कि अहिंसा कैसे, तो सबसे पहले यदि हम यही विचार ले कर लें कि हमें किसी को भी किसी भी प्रकार से अपनी तरफ से कोई कष्ट नहीं देना, तो यदि अहिंसा का पालन होगा। थैंक यू मैम जी। जैसे सर ने बोला कि पहले इसमें योग में बहुत अच्छा कैरियर है लेकिन इसके भी इसमें बहुत सारी छुपी बातें हैं कि यूपी में, हरियाणा में, हाई डिपार्टमेंट में, बहुत सारे में एक भी परमानेंट पोस्ट नहीं है। ठीक है, एक बात, अगर आप किसी कमेटी में हैं तो इन बातों को रखें। क्यों, दूसरी बात ये, पहले दिल्ली में बहुत सारी डिस्पेंसरियों पर बात चली थी, रखे गए थे, फिर वो बंद हो गई। ठीक है, तो और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें अभी तक हरियाणा और यूपी में कितनी सैलरी, पूरी बात नहीं बताऊंगा, तो इतनी सैलरी में, कम सैलरी में अगर योग टीचर को पार्ट टाइम ऐसा रखा जा रहा है तो वो ठीक नहीं है योग के करियर के। और भी बहुत सारी चीज़ें बातें हैं जो सभी बात जानते हैं और मैं भी जानता हूँ। थैंक यू वेरी मच। किसी कमेटी में है तो उन बातों को जरूर। ठीक है, थैंक यू वेरी मच। जो लोग भी क्वेश्चन पूछना चाहें या कुछ भी एड ऑन करना चाहते हैं तो मैं उन लोगों से सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज अपना एक तो नाम बता दें सबसे पहले, दूसरा वो बता दें कि वो लोग आए कहाँ से हैं, तो इससे जो है वो थोड़ा सा लिंकअप करने में आसानी हो जाती है उस पर्सन से जिससे हम बात करना चाह रहे हैं। राइट, और कोई नेक्स्ट क्वेश्चन? मैं आयुष डिपार्टमेंट में योग स्पेशलिस्ट के तौर पर काम करता हूँ, डॉक्टर बूदे, और योग थेरेपी, योग की ओपीडी देखता हूँ। मुझे लगता है कि पुलकित जी, कोई भी नई चीज इन्वेंट करने से पहले जो चीज है उसका राइट यूज करके पहले ट्रायल करना चाहिए। जो महर्षि पतंजलि के अगर हम यम नियम की लें तो मैं सबसे यही पूछता हूँ कि कहते हैं यार ये इनको प्रैक्टिस करना डिफिकल्ट है, बट कितने दिन प्रैक्टिस किया? सिंपल सा एक सत्य का मैं एग्जाम्पल देता हूँ। मैं जब भी क्लास में पढ़ाता हूँ बच्चे बार बार कहते हैं कि सर सत्य बोलना बहुत मुश्किल है, मैं कहता हूँ कितने दिन आपने ये व्रत करके देखा और फिर आपका व्रत, आपका संकल्प, आपका कमिटमेंट बार बार टूटा? अब तो आजकल हम हर चीज का केस हिस्ट्री करते हैं, हर चीज का डाटा रखते हैं, तो हम अगर दूसरे पे नहीं कर सकते तो अपने पे करके देखें कि मैंने सत्य का या अहिंसा का या ब्रह्मचर्य का या अपरिग्रह का किसी का भी मैंने व्रत दिया सब, और मैंने उसको फॉलो करके देखा और मेरे पास ये डिफिकल्टीज आई। तो मुझे लगता है कि कोई नया इनोवेशन करने से पहले, कोई उसमें मॉडरेशन करने से पहले जो चीजें हैं उनको हम अपनाएं। सबसे पहले हमें ना हर चीज नहीं चाहिए, ये बड़ी प्रॉब्लम आज के टाइम की, कि अब ये आ गया वो, जिसको आप लोग साइंस में या रिसर्च में कहते हैं ना कंपाउंडिंग वेरिएबल्स आ गए, इससे सब जगह चेंजेस, ऐसा नहीं। शास्त्र जैसा प्राचीन समय में, भाई मूलभूत शरीर भी तो आदमी हमारा वैसे ही है, हमारी आवश्यकताएं भी वैसे ही है, वो बात अलग है कि विश्व में एक अलग तरह की एक टाइम की लहर चलती है जिसको हम फैशन कहते हैं, वो हमें एक तरह से मॉडरेट कर देता है, कभी टेक्नोलॉजी है उससे सुविधा भी है तो दुविधा भी है। लेकिन मेरा इतने इस पे आपके लिए कहना है पुलकित जी कि सबसे पहले अभी हमें जरूरत है कि अपनी ऋषि और मुनि या जो हमारे योग के ग्रंथ है उसमें जो भी कोड एंड कंडक्ट कहे गए उसको अडॉप्ट करें। अडॉप्ट करने के बाद एक लार्ज लेवल पे हम डाटा लेके आए ऑनेस्टली कि इतनी बार इसका अभ्यास किया गया और इसमें ये डिफिकल्टीज है। तो देखिए, जब भी चाहे वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया हो, मतलब हमारा भारत का संविधान हो या कुछ भी, अमेंडमेंट जरूर होता है लेकिन पहले हमारे पास वो सफिशियंट डाटा होना चाहिए। आज के टाइम में डर ये कि हम प्रैक्टिस नहीं करते, हमें कोई उसका लिबरल वर्जन चाहिए, शॉर्टर वर्जन चाहिए।
इतना जरूर कहूंगी कि आप आधार को नहीं सोच सकते, जो मूल है उसको उससे अलग है, अगर आप अलग हुए तो आप सेल्फ नहीं पाएंगे और एवरीथिंग इज डिपेंड ऑन योर विश। जब तक आपका संकल्प आपकी दृढ़ता नहीं होगी तब भी आप रिजल्ट नहीं पाएंगे, क्योंकि हमें आगे बढ़ने के लिए कुछ आधार तो चाहिए और तब आपको नई फाइलिंग्स मिलेंगे। इसलिए बेसिक सकते बेसिक तो लेना पड़ेगा। जो ये फिलॉसफी है हर समय इसमें रिन्यू होते ही रहता है। आप स्वामी विवेकानंद को लीजिए, श्री अरविंद को लीजिए, पंडित श्री धर्माचार्य को लीजिए, महर्षि रमण को लीजिए, ये सब मॉडर्न योगी है और इनकी अगर फिलॉसफी को पढ़ोगे तो वही चीजें पाओगे जो पतंजलि योग सूत्र में लिखा है, बस उनको उन्होंने मॉडर्नाइज फॉर्म में लिखा है, आपको पढ़ने की जरूरत है। And just to rephrase my, I wasn't advocating for a new philosophy or trying to answer, but a new way of application for the ancient text. Right. Mr. Pulkit is right. असल में है क्या कि योग जो है वो आपको कोई भी methodology नहीं बताता। ये बात हम लोग बहुत ध्यान से सुन लें, समझ लें, गांठ बांध लें कि योग जो है वो कोई भी आपको methodology नहीं बताता, वो आपको सिद्धांत बताता है। जैसे उसने सिद्धांत बताया अहिंसा नहीं होनी चाहिए समाज में। अब अहिंसा का मतलब सिर्फ एक खून खराबे का मसला नहीं है, अहिंसा का मतलब है कि अगर कोई खाली पेट सो गया तो उसके ऊपर उसके साथ हिंसा हुई या नहीं हुई? हुई। मैं अलीगढ़ से आया हूं, करीब वहां पर 2.25 लाख लोग, हम लोग अपना एक एनजीओ चलाते हैं उसकी मैं रिसर्च बता रहा हूं, 2.25 लाख लोग भूखे सो रहे हैं रोजाना। 12 लाख की आबादी में 2.25 लाख लोग भूखे सो रहे हैं, हिंसा हो रही है उनकी या नहीं हो रही? अच्छा, किसी ने सिर्फ नजरों से आपकी बेइज्जती कर दी, नजरों से भी बेइज्जती हो जाती है, वर्ड्स तो बहुत बड़ी चीज हो गई, नजरों से बेइज्जती हो गई आपकी, तो उसने आपकी हिंसा की या नहीं की? तो मैं आपसे ये कहने की कोशिश कर रहा हूं आप सब लोगों से कि योग जो है वो आपको सिद्धांत बताता है, मेथोडोलॉजी नहीं बताएगा वो आपको। आप अपने अनुसार, तमाम इंसान जब तक प्रलय नहीं आ जाती, दुनिया खत्म नहीं हो जाती, कब होगी पता नहीं है, लेकिन हर इंसान जो है वो हर समाज अपने अपने समय के मुताबिक, अपने अपने समय के अनुसार मेथोडोलॉजी बनाता रहे। सिद्धांत योग देगा, हिंसा का देगा, सत्य का देगा, प्रतिहार का देगा, सबका देगा, सिद्धांत देगा, मेथोडोलॉजी हमको आपको खुद बनानी है। थैंक यू। So, sir, like you said that yoga is getting really popular in India and outside India as well. So, the question is more precisely, is yoga is getting popular or yoga asana is getting popular? And if the yoga asana is getting popular, then is the yoga is able to retain and maintain its authentic philosophical basis? किसी भी फील्ड को आगे बढ़ने के लिए उसके किसी एक एस्पेक्ट को बढ़ना पड़ता है। आप एकदम पूरी किसी चीज की फिलॉसफी अडॉप्ट नहीं कर सकते, किसी एक पार्ट को अडॉप्ट करेंगे धीरे धीरे आप कन्वर्ट होते चले जाएंगे। ओके, सो ड्यू टू द पॉसिबिलिटी ऑफ टाइम नाउ आई वुड रिक्वेस्ट डॉक्टर मुर्तजा टू प्लीज प्रेजेंट द कंक्लूडिंग रिमार्क्स ऑफ द सेशन। राइट, थैंक यू वेरी मच। देखिए, हम लोग यहाँ पर सबसे पहले तो आपने सारे स्कॉलर्स जितने भी योग के स्कॉलर्स हैं उनको आप लोगों ने बहुत तन्मयता के साथ सुना। बीच बीच में कहीं थोड़ा सा डिस्टरबेंस हुआ तो एक आध बार मैंने उनको थोड़ा सा घूर के देख लिया तो शांत हो गए, नो प्रॉब्लम है। तो ना, मैं स्टूडेंट्स से खास करके ये कहना चाहता हूँ, ऐसी कभी भी आप गैदरिंग में बैठे तो एक तो इस बात का ध्यान रहे कि आपका ध्यान ना हटे जो स्पीकर बोल रहा है, क्योंकि ये जो बोल रहा है ना, मैं अपने लिए तो ये कहता हूँ कि मैं तो रट के आया हूँ और अब निकल गया मैं आगे, अब मैं पीछे नहीं जा रहा, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि अगर पता नहीं कौन सा शब्द आपके जीवन को पूरा चेंज कर ले तो ऐसी गैदरिंग्स आपको बहुत मुश्किल से मिलती है, नंबर 1। दूसरा जो है वो अभी इसी दौरान जो है वो बात आई थी और अब तो हम लोग सब लोग अग्रसर हैं उसके लिए कि विजन 2047 इसके लिए हम सब लोग अग्रसर हैं और हम सबको जो है वो इसके लिए ध्यान लगा देना चाहिए। तत्र प्रत्यय एकतानता ध्यान, राइट, क्या कि एक तान लो, बिल्कुल क्या तान ले, 2047 हम लोग अपने जीवन में तान ले। हाँ जी, दूसरी चीज मैं एक चीज ये कहना चाहता हूँ, यहाँ पे मैंने सुना चूंकि मतलब एक्सपर्ट्स भी बैठे हुए हैं,
जनरल पब्लिक भी शायद बैठेंगे, जनरल पब्लिक से मुराद मेरी कि जो योग से रिलेटेड स्टूडेंट्स शायद बैठे हैं, राइट। मैंने सुना योग वर्ल्ड भी सुना और योगा वर्ल्ड भी सुना, अब है तो कोई एक ही चीज, ये उच्चारण इसका कोई एक ही होगा, अब या तो योग होगा या योगा होगा। तो सबसे पहले तो हम इस बात को ध्यान लगा लें कि इसका जो उच्चारण है, जो सही प्रोनाउंसिएशन है, वो योग, क्या योग, योग, राइट, हाँ योगा नहीं, राइट। भारतीय संस्कृति में 33 स्क्रिप्चर्स हैं पब्लिश्ड योग के, और एक स्क्रिप्चर के अंदर भी योगा नहीं लिया हुआ है, सब जगह योग योग योग। तो हमारे लिए ये, मैं अपने को कहता हूं, ये मेरे लिए बड़े शर्म की बात है कि भारत से उत्पत्ति योग की हुई और हम ही लोग इसका उच्चारण गलत ले रहे हैं। तो जब हम ही गलत उच्चारण इसका कर रहे हैं, तो फिर इसकी सही नियति और सही प्रैक्टिस हमारे और आपके जीवन में किस तरीके से आ सकती है, ये बड़ा मुश्किल काम है। तो हम लोग शुरू करें यहां से, जैसा हमारे अर्पित भाई ने भी कहा कि हम पहले अपने ऊपर तो करें। तो सबसे पहले तो एक भारतीय संस्कृति में एक गिनती आती है 108 की, आप सब लोगों को याद पता होगा, है ना, बड़ी शुभ गिनती है। अकेले में बैठ जाओ, किसी दिन छत पे चले जाना, कहीं पे भी चले जाओ, अच्छी जगह थोड़ा सा मुंह धो करके और चले जाओ, और 108 बार योग योग योग। आपके मम्मी पापा भाई बहन बेटा बेटी कोई सुनेगा तो ज्यादा देरी कह देगा पागल हो गए क्या, नो प्रॉब्लम एट ऑल। योग के लिए अगर पागल होना है तो हो जाओ, क्योंकि 2047 जो है वो बहुत दूर नहीं है। मेरी एज के लिए, आपकी एज के लिए, किसी की एज के लिए इंडिविजुअल तो दूर हो सकता है, लेकिन एज ए कम्युनिटी क्या दूर है? नहीं, 500 साल की दूर नहीं होते। कहते हैं जब बात आती कम्युनिटी लेवल की, तो कहते हैं कि अभी 500 साल पहले की तो बात है, जब हठ योग प्रादीपिका लिखी गई थी, राइट। तो मैं आपसे ये कह रहा हूं कि हम लोग शुरुआत यहां से करें कि योग कहना हम और आप सब शुरू करें और अपने समाज में ये वर्ड फैलाएं याद से। दूसरी चीज, मैं एक चीज ये कहना चाहता हूं कि हमारी आपकी जिंदगी का, जीवन का जो रेफरेंस है, वो रेफरेंस क्या है? मेरी अपनी सिर्फ जीवन या सिर्फ आपका अपना जीवन? रेफरेंस पॉइंट क्या है हमारी जिंदगियों से, सबसे समाज से रेफरेंस पॉइंट मिसिंग है। रेफरेंस पॉइंट क्या है हमारे जीवन को, क्यों दिया गया है ये शरीर, दिया है तो क्यों दिया है? योग जितने भी प्रिंसिपल्स की बात करता है तो क्यों बात करता है? तो भारतीय संस्कृति में बड़ा अच्छा, बड़ा खूबसूरत हमको अंदाज में बताया गया, परोपकारम इदम शरीरम, ये शरीर आपको दिया गया है ताकि आप परोपकार करो, उपकार नहीं, उपकार स्वयं के लिए होता है, परोपकार यानी कि आप दूसरों का फायदा करो तो ऊपर वाला आपके फायदे की बात, आपको जो है वो आप डिसीजन आपके होंगे। तो रेफरेंस पॉइंट है हमारा भी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट और तमाम इंसानों का ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, ये रेफरेंस पॉइंट है हमारे लिए, राइट। योग सबके लिए है, महर्षि पतंजलि ने बहुत खूबसूरत बातें कही उसके अंदर योग सूत्र में, जाति देश काल समय यानी वच्छिन्न सार्वभौम महाव्रतम। ना तो ये किसी जाति का है, जाति का मतलब वो नहीं कि कोई ब्राह्मण है तो कोई क्षत्रिय है तो कोई कुछ है तो कोई कुछ, नहीं, जाति मतलब कोई मनुष्य जाति का है, कोई प्लांट किंगडम का है, कोई किसी उसका, जाति ना तो किसी जाति का है, ना किसी देश का है, ना किसी काल का है, काल मतलब पता नहीं कब है, और किसी समय का नहीं है, समय मतलब ये समय चल रहा है कि विजय भाई ने हम लोगों को घेर करके बैठा हुआ, इतना समय हो गया ये समय है, राइट, हाँ ये समय है, राइट, जो छोटे लेवल पे चलता है, काल जो बड़े लेवल पे चलता है। तो ये किसी जाति का नहीं है, देश का नहीं है, काल का नहीं है, समय का नहीं है, इसको टुकड़े टुकड़े हमें नहीं करना, वच्छिन्नः क्या है फिर ये, तो महर्षि पतंजलि कह रहे हैं सार्वभौम है, यूनिवर्सल है, और क्या है, महाव्रतम, महाव्रतम, व्रत कहते हैं ऑब्जर्व करने वाली चीज को, यानी अपने जीवन में रोक लेने वाली चीज को, योग जो है वो रोक लेने वाली चीज है, इसके ऊपर जीवन को गुजारने वाली चीज है, ये महाव्रत है। इसके अलावा जो है वो बातें तो बहुत सारी हैं, जैसा अभी कहा, जैसा हमारे भाई ने भी कहा, सर ये थोड़ा सा करूं यदि आप अन्यथा ना ले को, जी नहीं अन्यथा लेने की तो कोई बात ही नहीं है, यहाँ पर ये तो ओपन डिस्कशन हो रहा है, और विजय भाई ने इसीलिए ये सारे स्कॉलर्स जमा किए हुए हैं, क्योंकि सर क्या है यहाँ जो हम सभी बैठे हुए एक्चुअली जो सर कहा है ना, जाति देश काल समयान वच्छिन्नः सार्वभौम महाव्रतम, ये सर यम के लिए कहा उन्होंने, राइट सर,
सर जो उन्होंने कहा कि ये जो चीज है सर आपने ये जो अभी क्वेश्चन आया था ना इन मॉडर्न है तो ये उस पूरे क्वेश्चन का आंसर भी बनता है और दूसरा ये क्या है कि हमें हिंसा जो है जैसे कई लोग करते हैं कि हम जाते मीन्स फिश लेंगे बाकी नहीं लेंगे देश हम इस स्थान पर ये नॉनवेज लेंगे बाकी जगहों पर नहीं लेंगे काल मीन्स आज में कोई एकादशी का है या इसमें और समय किसी विवाह या मुंडन के अवसर पर कई जगहों पर समारोह में ये प्रथा होती है कि इस अवसर पर ये किया बलि दी जाती है तो ये ना होकर उन्होंने महर्षि पतंजलि ने कहा कि जाति देश काल और समय इन सभी में एक समान अहिंसा का पालन करना है तब वो महाव्रत का स्वरूप लेता है आने का वो यम यदि हम ये कहें कि हमें सिर्फ फिश खाएंगे बाकी चीजें नहीं खाएंगे तो ये यम है और यदि हम ये कहेंगे एवरीथिंग इज मतलब हमने सब छोड़ दिया तो वो सर सॉरी सर डॉक्टर साधना ने आपने बात बिल्कुल ठीक कही क्योंकि योग को आप टुकड़े टुकड़े नहीं कर सकते साधना मैडम क्या कह रही है कि योग के ऐसा नहीं है कि एक प्रिंसिपल दो प्रिंसिपल्स को आप जीवन में उतार दो और बाकी प्रिंसिपल्स को कहो कि आप छोड़ दो योग जो है वो डेमोक्रेटिक वे ऑफ लाइफ को नहीं मानता साफ सी बात योग को मानना है तो पूरा मानो आप देखो ना जीवन में असल में योग जो है वो सोशल डोमेन की चीज है ये एथमेटिक डोमेन की नहीं है कि 1+1=2 आपने किया और योग का मतलब समझ में आ गया आपको सोशल डोमेन की चीज है यार ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है जैसे दवा आप खाते हो ये सोशल डोमेन की चीज है आप दवा खाते पे कभी भी डेमोक्रेटिक वे ऑफ लाइफ को नहीं अपनाते कि डॉक्टर ने 5 गोलियां दी हैं तो आप 4 खा लो और 1 मत खाओ क्या ऐसा करते हो आप नहीं करते भाई मेजोरिटी कर तो लिया आपने कर लेते उसमें दवा में भी कर लेते नहीं करते राइट तो ऐसी योग में भी है कि योग को जो है वो टुकड़े टुकड़े हमको नहीं करना है एज ए होल इसको लेना है हमको आपको सारे स्कॉलर्स ने जितनी भी बात कही किसी ने जैसे हमारे अजय भाई ने कहा कि इसको जो है वो डिजिटल उससे जो है वो कैरियर प्लानिंग के साथ हम इसको जोड़ें जगवंती मैडम ने हमको जो है वो बहुत सारे इसके थेराप्यूटिक एस्पेक्ट्स हम लोगों को बताए वो बहुत से आप लोगों को मालूम होंगे बहुत सी चीजों में हमको रिवाइज हो गया राइट मैं बहुत ज्यादा आप लोगों का समय इसलिए नहीं लूंगा क्योंकि बाहर चाय ठंडी हो रही है और पेट अंदर से गर्म हो रहा है ना तो इसलिए जो है वो मैं अपनी वाणी को यही विराम देना चाहता हूँ और विजय भाई से का बहुत बहुत धन्यवाद मेरा कि धन्यवाद थैंक यू Now we are waiting for a high tea and sharp 12:30 all of you have to assemble here. Thank you.
Thank you, ma'am. Now we are going to start the first technical session for the day. I would request Dr. Shraddha Agrawal to please come and moderate the session. Indian philosophy and Indian positive psychology.
he has co-authored Prarth Samarthana. As an educated scholar, he has presented papers in numerous seminars and conferences and has published papers of his research and journal in various book chapters. So we welcome you, sir, as the technical chair, and now we will begin with the technical session. And I would like to call upon the first paper presenter, who is Vridhi Agarwal, Central University of Haryana. The title is Development of Yoga Therapy in Modern Era. There is a small change. We will be having first paper presentation from Mr. Ashwak AMU, Impact of CYP on Participant Cardiospectry Functioning. It's Cardiospectry Functioning in Anandamanda Yoga Kalyashala. Akhanda Yoga Kalyashala. So
So for this where we have collected the data was being collected over Akhand Yog Karyashala is being running since last 2 years in the Department of Physical Education, Aligarh Muslim University. And this workshop is conducted daily, and the workshop is off. There is no holidays on Sunday also, and it is running for 65 days whole year. So in that, the data was being collected from 1 June 2023 to 30 September 2023. So in this, we are sharing the just images, and this is the logo for that. And there are different tools for measuring. This is a digital blood pressure machine. And this is wet spirometer for measuring the respiratory volume. So now we are moving on to the results. The results showed that there is a significant difference in the blood pressure, systolic blood pressure of the participants. And there is a significant difference in the blood pressure diastolic of the participants. And there were the table. In this, the table 4 shows that there was significant difference in the pulse rate also. The pulse rate also decreased, and in vital capacity, there was also significant difference. The vital capacity of the participants have increased. Please, next. Yeah, next. Okay, now here we are summarizing and concluding that all these in our blood pressure, systole and diastole, there was significant difference, and pulse rate also has decreased, and the vital capacity also has increased in the pre-test and post-test. So overall, we can say that the impact of CYP, common use protocol, was being very beneficial for the participants. Actually, it is a set of asana and pranayama which are being very comfortable for the participants to perform, and it is for all age group. So by applying on this, there was significant difference. So all about this. So these are our references. If you have any questions. क्वेश्चन है छोटा सा, आपने टाइम पीरियड जो लिया है वो किस आधार पर लिया, कितने दिन इंटरवेंशन करवाना है? Or any asana, so generally it takes nearly about 45 days. So on that we have taken 12 weeks to see the effect. Where it is mentioned 45 days time takes for any intervention? Where it is mentioned? Reference kya hai iska? Reference is not included. As a researcher, you should be. This month for you? This month is it from July? Sorry, July to September, July 1 to September. Are the participants patients of cardiorespiratory diseases? No. There was the general protocol. Yeah, yeah, the population is the general population. Is it applicable for the cardiorespiratory diseases or patients? No, it is not. I have not mentioned that the participants were having any diseases. They are the general population. All right. The next presenter is Ritu Agarwal, Central University of Haryana. The topic is development of yoga therapy in modern era. Present here. My name is Sanjay Agarwal. I am a research scholar from
talk about development of yoga therapy modern education. जब भी हम योग की बात करते हैं, योग का हम ancient time में और medieval times में जो भी development हुआ है या जो भी उसकी पृष्ठभूमि रही है, उसके बारे में हम सब काफी अच्छे से जानते हैं। लेकिन modern है, यानी recent 2-3 centuries में जो भी development हुआ है योग में, उसके बारे में हम उतने अच्छे तरीके से, उतने systematic तरीके से नहीं जानते। So this research paper is an aim to collect and systematize the development of yoga as a therapy, because in modern times, though in ancient times also yoga चिकित्सा, yoga एक चिकित्सा के रूप में ही था, पर वो सार्वभौमिक चिकित्सा थी, जिसमें हम सारे आयाम, चाहे वो physical हो, social हो, mental हो, emotional हो या spiritual हो, उनको हम incorporate करते थे। But अब modern forms में हम इसको mainly physical and mental health के लिए करते हैं, तो इसको हम योग का डेवलपमेंट सबसे ज्यादा मॉडर्न एरा में एज अ थेरेपी हुआ है। हेंस माय टॉपिक इज डेवलपमेंट ऑफ योगा, योगा थेरेपी इन मॉडर्न टाइम्स। नाउ अगर हम डेवलपमेंट ऑफ योगा इन मॉडर्न टाइम समझना चाहते हैं, तो उसको हम विदाउट अंडरस्टैंडिंग द कंट्रीब्यूशन ऑफ मॉडर्न गुरुज ऑफ योगा, हम उसको नहीं समझ सकते। हेंस नेक्स्ट स्लाइड। इन दिस रिसर्च आई हैव incorporated the contributions of major yogis which have given their own forms of yoga in modern era. So, सबसे पहले है हमारे स्वामी कृपलानंद। So, इनका legacy है 1913 से 1981 and he is also known as Kripalu और Bapuji. जो लोग modern forms of yoga से किसी भी तरीके से जुड़े होंगे, आप सभी ने Kripalu yoga का नाम जरूर सुना होगा, but हम उसके फाउंडर के रूप में अमृत देसाई जी को जानते हैं। अमृत देसाई जी के टीचर हैं स्वामी कृपलानंद। तो इनके इनका सबसे ज्यादा जो सक्सेसफुल योगा सेंटर था नॉर्थ अमेरिका में, इन्होंने दिया था $30.6 million का रेवेन्यू इन 2012। एंड इवन अभी भी सबसे ज्यादा नॉर्थ अमेरिका में अगर आप ग्राफिकली देखें तो जो सबसे फेमस फॉर्म ऑफ योगा है, दैट इज कृपालु योगा। बट हम उसके जो मेन फाउंडर या जो प्रणेता हैं, उनके बारे में कितना जानते हैं, इसके बारे में हमें सोचना होगा। सो ही वॉज अ मेजर तंत्र योगी जिन्होंने अपनी दीक्षा शक्तिपाद के थ्रू, यानी जिसको हम हाईएस्ट फॉर्म ऑफ तंत्र दीक्षा कहते हैं, जिसका जिसके लिए आपको 41 डेज का फास्ट करना पड़ता है, उसके थ्रू इन्होंने अपनी दीक्षा ली थी। एंड थ्रू दैट इन्होंने अनुलोम विलोम और योगिक डांस, क्योंकि ही हैड एन एमएससी इन संगीत, इनको संगीताचार्य की भी उपाधि मिली थी। आज जो योगा डांस या योगा फॉर्म में डांस हम देखते हैं, वो इन्हीं की देन है। क्योंकि अगर हम देखें तो तंत्र योग और नृत्य दोनों के प्रणेता एक ही है, आदि योगी शिव। तो उनको इनकॉर्पोरेट करने का, मिला के उनसे थेरेपी देने का जो एक मेजर कंट्रीब्यूशन है, वो स्वामी कृपलानंद है। इनके डिसाइपल्स के बारे में हम स्वामी रजर्षि मुनि, स्वामी विनीत मुनि और जो मेजर इनके सबसे फेमस डिसाइपल है अमृत देसाई, जिन्होंने कृपालु योगा दिया जो आज मेजर फॉर्म ऑफ योगा है इन नॉर्थ अमेरिका। नेक्स्ट। अब हम जब भी कंट्रीब्यूशन की बात करते हैं या किसी भी फील्ड में हम रिसर्च की बात करते हैं, तो उसमें विमेन पे लेस फोकस होता है। जैसे अगर मैं आप सभी को पूछूं, हम एंशिएंट टाइम्स में भी देखें तो हमें ऋषियों के नाम याद है, पर ऋषिकाओं के नहीं। आप में से कितने लोग हैं जो शायद गार्गी और मैत्रेय के अलावा किसी ऋषिका के बारे में किसी ऋषिका का नाम मेरे को बता सकते? तो वैसे ही मॉडर्न फॉर्म ऑफ योगा में कि कौन कौन सी ऐसी विमेन थी जिनका कंट्रीब्यूशन था मॉडर्न एरा में योग को बढ़ाने का। और ये इम्पोर्टेंट क्यों है, क्योंकि आज भी जितना वर्ल्ड वाइड योगा का पॉपुलेशन है, योगा प्रैक्टिशनर्स का पॉपुलेशन है, अकॉर्डिंग टू रिसर्च 70-75% ऑफ विमेन दे आर मेजर प्रैक्टिशनर्स इन योगा, उनका शेयर सबसे ज्यादा है। तो सबसे पहले हम मॉडर्न योगिनीज के कंट्रीब्यूशन में आते हैं, तो हम इंदिरा देवी का कंट्रीब्यूशन जानते हैं। इनका नाम आप सभी कुछ जानते होंगे, कुछ नहीं जानते होंगे। सो शी वॉज अ रशियन बॉर्न, उनका नाम था यूजीन पीटरसन, एंड वो वहाँ पे वहाँ से इंडिया अराउंड रशियन रेवोल्यूशन में 19 के टाइम पे आई थी इंडिया पे, और यहाँ पे शी वॉज अ मेजर बॉलीवुड सेलिब्रिटी, शी वॉज एन एक्ट्रेस, उनको काफी ज्यादा अक्लेम मिला था पूरे बॉलीवुड में। एंड इवन जवाहरलाल नेहरू, ही वॉज अ मेजर डिसाइपल ऑफ इंदिरा देवी। तो यहाँ पे इनको जब चेस्ट पेन की दिक्कत हुई, तो शी आस्क्ड टी कृष्णमाचार्य, जिनके बारे में आप सभी जानते होंगे, तिरुमलाई
कृष्णमाचार्य कि वो इनको योग सिखाए, बट क्योंकि ये एक वेस्टर्नर थी और एक विमेन थी, ये रीजन देके टी कृष्णमाचार्य ने इन्हें योग सिखाने से ही मना कर दिया था। बट आफ्टर महाराजा मैसूर इंटरवीन उन्होंने इनसे योग दीक्षा ली और उसके बाद वो इनसे इतने प्रसन्न हुए कि ही नेम्ड हर इंदिरा देवी, उनको ये नाम उन्होंने दिया। और उसके बाद जब इनके हस्बैंड की डेथ के बाद ये वापस यूके गई, यूएस गई, मेजर इनका कंट्रीब्यूशन है, जैसे हम बात करते हैं आज हमारे सबसे ज्यादा योगा इंस्ट्रक्टर्स चाइना में, तो चाइना में योग पहली बार, योग का फर्स्ट सेंटर खोलने वाली जो लेडी थी वो इंदिरा देवी ही थी, शी इज नोन एज फर्स्ट लेडी ऑफ योगा। तो वहां पे शंघाई में इन्होंने पहला सेंटर खोला, वहां पे काफी अच्छी इनकी पहुंचे। आफ्टर दैट शी मूव टू यूएस, ब्रिटेन में ये वापस गई, यूके में वापस गई, फिर ये हॉलीवुड में योग को इंट्रोड्यूस करने वाली जो पहली महिला थी वो भी इंदिरा देवी ही थी। आज हम देखते हैं कि मेजर जो जॉब्स हैं आपको स्पास में मिल जाएंगे, स्पास, होटल्स में, कॉस्मेटिक इंडस्ट्रीज, तो कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में योग को इनकॉर्पोरेट करने वाली जो पहली महिला थी वो भी इंदिरा देवी ही थी। इनकी जो बुक है, जैसे आप देख सकते हैं तीन बुक्स इन्होंने दी है, तो इसमें जो सेकेंड बुक है फॉरएवर यंग फॉरएवर हेल्दी, इस टाइटल से आप देख सकते हैं कि हॉलीवुड में उस समय जो सबसे एप्रोप्रिएट टाइटल है वो यही है। और ये बुक मेजर हिट थी, ये इन्होंने हॉलीवुड में अपना एस्टैब्लिशमेंट करने के बाद ही खोली थी। इवन रशिया में आज मेजर प्रैक्टिशनर, यूएस के बाद सबसे बड़ा जो मार्केट है योग का इंडिया के बाद, वो हम रशिया का जानते हैं, तो रशिया में योग को लीगलाइज कराने वाली महिला भी इंदिरा देवी। नेक्स्ट, दूसरा नाम है योगिनी सुनीता का। तो योगिनी सुनीता का जीवन काल हम देखें तो 1932 से 1970, ये भी एक कैथोलिक थी जो बॉम्बे में बॉर्न हुई थी, बर्नाडेट बोकारो के नाम से। इन्होंने योगी नारायण स्वामी से दीक्षा ली और ब्रिटेन वो 1960 में गई थी, और योगी नारायण स्वामी ने इन्हें जो दीक्षा दी उसको इन्होंने प्राणायाम योगा के नाम से प्रचलित किया। नाउ प्राणायाम योगा के नाम से इन्होंने ब्रिटेन में इसको 1960 में स्टार्ट किया था, और 1961 में बीबीसी ने इन्हें अपने रेडियो ब्रॉडकास्टर में विमेन्स आर में बोलने का मौका दिया था, और ये प्रक्रिया इनकी सतत चलती रही। तो आप सोचिए, एक साल जो जवाब तो जस्ट ट्रायल कंक्लूडेड है ऐसे भी, एक साल में इन्होंने इतना ज्यादा वहां पे प्रसिद्धि पाई। और इन 5 years, मतलब 1965 से 1970, ये 38 years की ही इनकी एज थी, तो 1965 से 1970 में 5 years में इन्होंने $5 million का बिजनेस खड़ा किया था अलोन इन यूएस। नेक्स्ट है हमारी प्रीवियस स्लाइड, कि इसमें कैलाश पुरी जी है, तो शी हैज अ सिमिलर लेगेसी, शी वाज अ सिख बॉर्न इन पंजाब एंड देन शी डेवलप्ड योगा इन यूएस एंड यूके। सो माय कंक्लूजन इज, नेक्स्ट स्लाइड, माई कंक्लूजन इज दैट मॉडर्न योगा और उसका मेजर डेवलपमेंट इन थेरेपी हमको समझना पड़ेगा, तो उसके साथ हमें जो मेजर मॉडर्न फॉर्म्स ऑफ योगा है, जैसे अभी हमारे बीच में क्वेश्चन भी आए थे रिगार्डिंग कि हम मॉडर्न योगा की डेफिनेशन क्या है, तो उसके बारे में हम इसी से जान सकते हैं। हैंस हमें ऐसे लोगों का जिनका कंट्रीब्यूशन पता नहीं है उनको बहुत अच्छे से जानना और समझना चाहिए। थैंक यू सो मच। एनी क्वेश्चन? मॉडर्न योगी की जगह योगिनी आपका, क्योंकि आपका पूरा फोकस जो इस पे है, तो वो एक बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, जो मुझे लगता है आज तक वो टॉपिक किसी ने टच नहीं किया। और इसी के रिगार्डिंग ऐसी अवेयरनेस जब बनती है तो हमारी एक जो समझ होती है स्पेशली योगा थेरेपी को लेकर के, वो होलिस्टिक होती है। जैसे हम मानते हैं बस यहीं पर संकुचित है, मुझे लगता है कि बहुत अच्छा काम होगा, और उस पर थोड़ा सा और स्पेसिफाई कर सकती है योगी नीड्स को अगर डाल दी तो ज्यादा इफेक्ट। बाकी कोई कुछ प्रश्न पूछना चाहता है? आप पढ़िए, उन्होंने बहुत अच्छा क्वेश्चन किया और इसके बारे में आप लोग भी पढ़िए। ऑल राइट, द नेक्स्ट प्रेजेंटर इज कोमल भारद्वाज फ्रॉम SOLS योगा एंड लाइफ लाइफस्टाइल हेल्थ इश्यूज।
dear friends, Komal Bhardwaj from BALLB, first year. And today I want to give a presentation on the topic yoga and its lifestyle diseases. Okay, what topic first? What topic? Yoga and its lifestyle diseases. First of all, आजकल जो people है, they are engaged in very stressful activities. बहुत ज़्यादा लोग stress है, like students है, बहुत ज़्यादा मतलब study करते हैं, किसी को IIT clear करना है, किसी को UPSC clear करना है. Teachers हैं, वो बहुत hard work करते हैं अपने students को लेकर आने के लिए एक position पर. तो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो गया है और उनके जो माइंड है उनको बिल्कुल भी रिलैक्सेशन नहीं मिल रही है. तो एक योगा है, मेडिटेशन है, प्राणायाम हो गया, कपालभाति, बहुत सारे योगा के पोस्चर्स है, आसन है, जिनको करके हम अपने बॉडी को, हम अपने माइंड को रिलैक्स कर सकते हैं. सो इन कंटेम्पररी सोसाइटी लाइफ स्टाइल डिसीजेस हैव बिकम इंक्रीजिंगली प्रेवलेंट ड्यू टू sedentary habits, poor dietary choices, and high level of stress. These diseases encompasses a wide range of conditions, including obesity, hypertension, diabetes, cardiovascular ailments, and mental health disorders. As such, there is a pressing need for effective preventive measures to mitigate the rising burden of lifestyle-related health issues. Yoga, an ancient practice originating from India, has gained global recognition for its multifaceted benefits on physical, mental, and emotional well-being. This abstract explores the role of yoga in preventing lifestyle diseases by examining its impact on various health parameters and providing insights to its mechanism of action. Research indicates that regular practice of yoga offers significant advantages in managing and preventing lifestyle diseases. Psychologically, yoga helps in improving cardiovascular health by reducing blood pressure, enhancing heart rate variability, and promoting better circulation. Moreover, yoga practices such as asana postures, pranayama, breathing techniques, and meditation have been shown to regulate hormonal balance, improving insulin sensitivity, and aid in weight management, thereby reducing the risk of diabetes and obesity-related complications. Furthermore, the psychological benefits of yoga play a pivotal role in combating lifestyle diseases. Stress, a major contributing factor to many health issues, can be effectively managed through yoga practices that induce relaxation responses reduce cholesterol level and enhance mood stability. Additionally, yoga fosters mindfulness and emotional resilience, which are crucial in preventing mental health disorders such as depression. So, yoga is originating from India. From India subcontinent, and it is a word which means it comes from the word yuj, which means to join or to unite. So जो योगा है वो बहुत सारी हमारी diseases है उनको कम करता है, जैसे diabetes, hyper extension हो गया, obesity हो गई, और थायराइड जो होता है, मतलब इन सारी चीज़ों को रिड्यूस करने में योगा हमारी हेल्प करता है. और इससे हमारा जो माइंड होता है उसको भी रिलैक्सेशन मिलती है और हमारा जो स्ट्रेस है कम हो जाता है, जो डिप्रेशन है वो कम हो जाता है. All right, now I would like to call upon Ms.
Ms. Meena Rao from Central University of Haryana. Her topic is a brief review on the role of meditative asanas in the human body referenced in Yoga Upanishads. Pranam sir, my name is Meena Rao, PhD scholar in Central University of Haryana, Department of Yoga. मेरा आज का टॉपिक है एग्रीस एंड नर्वस ऑपरेटिव आत्माएं जो हैं लो रेजिस्टेंस इन योगा उपनिषद. मेरा ये टॉपिक लेने का मेन कि हाइपोस्कोलियोसिस पर्सन एंड आई एम टेकिंग सम क्लासेस अबाउट दिस मेडिटेटिव आसना फॉर दोज पर्सन हु आर फिजिकली डिसेबल्ड. मेरे इस रिसर्च पेपर के अंदर मैंने स्पेशली 6 आसन लिए हैं, जैसे सिद्धासन, स्वस्तिकासन, पद्मासन, वज्रासन और मुक्तासन एज वेल एज सुखासन. जो भी पर्सन जिनको काइपोस्कोलिसिस बैकबोन की प्रॉब्लम है, इवन देन दे हैव डिसेबिलिटी टू टेक एनी टाइप ऑफ डाइजेशन और अदर टाइप ऑफ प्रॉब्लम्स लाइक मस्कुलर प्रॉब्लम, डाइजेस्टिव प्रॉब्लम, इवन देन रिप्रोडक्टिव और नर्वस सिस्टम प्रॉब्लम जो भी होती हैं, उन सभी की मैं क्लासेस प्रेजेंटली दे रही हूँ. इन्हीं क्लासेस के अंदर मैंने एक टॉपिक इसीलिए लिया कि जो मेडिटेटिव आसना है उनको हम रेगुलरली कर रहे हैं. अभी हमारी कॉन्फ्रेंस में डॉक्टर दुबे सर ने बताया था कि साधना के बिना समाधान नहीं, इसी वजह ये जो साधना हम कर रहे हैं बिंदु से कि ये मेडिटेटिव आसना हम रेगुलरली हम सब कर रहे हैं और उन्हीं का इफेक्ट हमने देखा भी है. दैट्स व्हाई आई एम टेकिंग दिस टॉपिक. मेडिटेटिव आसना वो आसना है जो हम आसन जो जिन आसनों को करते हुए हमें मेडिटेशन की जिनको हम करते हुए मेडिटेशन कर सकते हैं. आसना हमारे जो वसुंधरा दुनेरिया मैम है उन्होंने ऑलरेडी बताया था कि सिद्ध सूक्ष्म आसन जो हमारे पतंजलि योग सूत्र में दिया गया है कि एक ऐसा पोस्चर जो हमारी स्थिति में क्या स्टेडी और कंफर्टेबली हमें स्थिति प्रदान करता है. इन दिस टाइम में मेडिटेटिव पोजिस वो है कि जिन पोजिस के साथ हम अपनी मेडिटेशन भी कर सकते हैं. हार्मोनी को लीड करते हैं अवर फिजिकल एंड मेंटल हेल्थ. मेडिटेटिव आसना का फाइनल गोल यही होता है कि जो हमारे योग का गोल है वो गोल हम मेडिटेटिव आसना के थ्रू फाइंड आउट कर सकते हैं. लाइक कैवल्या Yoga, its real meaning and comparison with other sports.
वेरी गुड। मैं तो यूज़ चाहूँ कोई भी प्रोफेशन
topic is balancing life, the impact of yoga and lifestyle diseases. Mr. Sushwan Pal, clinical researcher, School of Biosciences. So we have three researchers, Sushwan Pal, Kuldeep Sherawat, and Kamal Krishna. We use Vajrasana, Ustimottasana,
शवासना योगिक एक्सरसाइजेस हेल्प्स टू रेगुलेट ब्लड फ्लो थ्रूआउट द होल बॉडी योगिक आसनस लाइक हैंडस्टैंड हेल्प इन वेनस फ्लो टुवर्ड्स द हार्ट फ्रॉम द लोअर पार्ट ऑफ द बॉडी Now, can you make your conclusion? In conclusion, yoga is proved to be effective as complementary alternative medicine for many lifestyle diseases such as hypertension, obesity, asthma, osteoporosis, and type 2 diabetes mellitus in many studies. Yogic lifestyle can make improved lifestyle through discipline, asanas, yogic diet, relaxation, and positive attitude. Yoga has potential to prevent the progression of such lifestyle disorders if it is started early and maybe it can cure these diseases. Thank you. Next gift, please. Now I would like to call upon Ms. Kethi for her presentation, APJ Satya University. आपने जो मेथड यूज किया ना अपने रिसर्च के लिए कि गूगल पर जनरेट करके
परसेंट करना, ये बहुत अच्छा है कि कम से कम उसमें जैसे हम लोग काम करना चाहते हैं, लेकिन आपने वो वे बता दिया अपने स्टूडेंट्स को, साथ के कलीग्स को, कि हम कैसे बहुत कम समय में और बिना किसी रिसोर्स के ज्यादा यूज करके रिसर्च कर सकते हैं, और बहुत अच्छे कंक्लूजन पर आप गए। थैंक यू। So as we conclude the enlightening session, I extend my heartfelt gratitude to one and all present here for the invaluable contribution and insightful discussions in the pursuit of knowledge. I would like to express my sincerest appreciation to our distinguished speakers, scholars and expertise for sharing their wisdom and expertise with us. Your invaluable contributions have truly enriched our understanding and inspired us to explore the depths of this ancient science. Now, I would like to extend my special thankfulness and gratitude to the esteemed technical chair, Dr. Arvind Kumar Dubey. I would like to invite him to speak a few words of wisdom, and then we can conclude the session. Thank you. This technical session include, I think, 7 presentation. First was the Asfaq Ahmed ji from Aligarh Muslim University. Wonderful research done by the Common Yoga Protocol. And my word, the entire process involved in the development of Common Yoga Protocol, the target, the aim was that it must be popularized among all. Whether he is either just 3-year-old or 98-year-old. So 3 months, I think, Dr. Pal had some question why you took or selected only 3 months. So in the Shastra, we say three chatura having different meaning. So minimum 3 months practice, especially yoga sadhana, is effective. So the minimum to maximum benefits of the yoga sadhana, you may notice after 3 months. And in the, especially in Indian era, or in the, we can say Indian subcontinent, we have a Ritu Parivartan concept. Every time the season is going to be changed. So, to analyze the impact of any yoga practice in a particular Ritu, and July to September is the basically is, which we know as the Varsha Ritu. So, it is very now. I think the paper is published or still very under publication. Yeah, okay. So I have one query that you mentioned that there was 11 dropout. Yes. Initially it was 41 and then 11. So I think you have also noticed what was the cause behind it. Yeah. Okay, good, good. So it is wonderful that you are PhD scholar. Yes. So very wonderful presentation. Then Riddhi Agarwal, good. And the way you are doing, definitely we are more involved with experimental and empirical research, but these aspects must be known by the either ordinary person or yoga researcher, the name of yogi, whatever they contributed. Sometimes I was not very much agree with the yoga therapy word, because when we put yoga therapy, that time we are going to confine the yoga. So you can sometimes put the role of yoginis in the yoga development instead of yoga therapy, but if it is topic already decided by you, then you can proceed with it. So it was also a wonderful presentation. Then the Komal, I think if I am not in Komal presented third paper. So you are student of I think law from law faculty, BALLT. Is Komal there? Okay. So, I think there was some error in the topic, because the meaning of topic was that practicing yoga gives a negative impact, something there. So, there may be correction, but it's in the conferences, I must congratulate the organizer that you are inviting young scholars, they are learning. Some of them may be very perfect, some of them may be just okay, but at least they have a courage to be there and they can present themselves. Later or sooner, they can improve themselves. One thing I would like to mention is that it is not necessary to always present whatever is the demand of the conference.
You may choose any topic and you can correlate that topic with your subject, just for us concerned about the legal study. So there are so much legal complication in the yoga practices, because now we, even Indian government is struggling to establish yoga as a therapy in the WHO, etc. So such type of aspect you may choose and accordingly you may present. Okay, good. Then Meena Kumari, I think from the Haryana Central University, Yoga Prishad, certain asanas selected, and there was analysis of the impact of asana from physically challenged, if I am not wrong. So it was also good, but more concise way you may present if you are the PhD scholar, because for the beginners we can excuse that you may present anyway, because just there is a process to finish it. But as a PhD scholar you may somehow improve, but it was good presentation. Then Akshita Rati, your confidence level was excellent and we appreciate, and whatever you want to convey, you were able to convey, okay? And again, the same suggestion, but you may choose a topic from the yoga, but you may correlate it with your subject. So there is a large volume of legal aspects are involved in the yoga practices, either it's a medical or sadhana sector, you may do, but it was wonderful to do. Then three scholars, I think Sohan, Kuldeep and third was Kamal. As far as concerned your study, that you mentioned that you are doing master, I think, in the clinical research, if I am not wrong. So you should be more precise in your topic, and you should more talk about the methodology, whatever the yoga therapist or yoga researcher are adopting. But it was a wonderful presentation, at least you are having the kind of instruction with the yoga. And last, I think, KP Joshi, wonderful presentation. And Dr. Paul already appreciated that you just prepare a questionnaire through the Google form circulated. It was kind of survey, but at least if you are involved, you know what is the right way of conducting any survey. So it was wonderful. So my congratulations, my best wishes to all the young scholars. If you are best, then you have to go more and more. If you are not best, you have to at least look towards the best. So thank you so much. Thanks to all. Thank you so much, sir. Thank you so much for your feedback and enlightening words. Like your views regarding budding scholars coming up. So our my chancellors are similar way that all young faculty members should be given the chance. So you can see here there is no other dean or other thing. Yeah. All the young faculty. Very good. So now I would like to extend my special thankfulness and gratitude to our esteemed technical chair, Dr. Arpit Kumar Dubey. I would also like to call Dr. Pradhan and Dr. Vijay to facilitate them for their presence and gracious. I would like to call Dr. Ajay Pal. Around 2:15 you have to come back. Thank you.